have to give a keen ear to what exactly Swamiji is saying. So keep all your cores apart. And for this 1 to 1.5 hours, अष्टांग चिकित्सा में हम लोग क्या सिखाते हैं ताकि आपका न्यूरो मस्कुलर हेल्थ इश्यूज से छुटकारा मिल सके. सो हाउ मेनी ऑफ अस आर रेडी टू टेक चार्ज ऑफ आवर हेल्थ इन आवर ओन हैंड्स. कितने लोग अपने शरीर पे काम करने को तैयार है विथ डिसिप्लिन. I can just see a few hands. सब लोग डर गए कि ये अभी क्या बोलने वाली है. So don't feel scared. You just need to work on your body and that's not asking for too much. आपको सिर्फ अपने शरीर पे काम करना है, अपनी सांसों पे काम करना है. We are all breathing day in and day out, but here you will be learning certain techniques where you are going to breathe consciously in a particular ratio. That is it. Kya ye difficult hai? Yes or no? How many people think it's going to be difficult to breathe with certain ratios? Okay, Namita ma'am thinks, okay, there's so many people saying it is going to be difficult. And so many people saying no as well. So let me tell you the answer. It's not going to be difficult, but it's going to be difficult at the same time if you do not practice with discipline. Koi bhi cheez difficult nahi hai agar aap usko apna le apne roj ke life mein. In your daily routine, if you start practicing, nothing is difficult. Okay, so if you just give me a few seconds, I would like to share the screen. Do I have your permission? Give me a quick thumbs up. Okay, thank you so much. So Ashtang Chikitsa online therapy. Online therapy for neuromusculoskeletal problems. हम लोग किस लिए इकट्ठा हुए हैं? Some aches and pains, some stiffness, some inflammation, the regular problem of an aging body. But sad enough that today it's not the problem of the aging people, it is also the problem of the younger generation. So we really need to take things in our hands. So namaste, I welcome you all to the Ashtang Chikitsa webinar. Excuse me. My name is Rachna Bothra and I'll be your host for today's webinar. I'm a part of an organization called Avisa Healing and Fitness Private Limited. In today's webinar, we will present to you a unique therapy for curing neuromusculoskeletal problems that you or someone in your family may be suffering from, but have not yet found permanent relief despite spending a good amount of money on various treatments. Ashtang Chikitsa can also be used as a preventive method so that you keep your internal organs functioning at their optimum levels. Jaisa ki maine pehle hi bataya, today this problem is not of the senior citizens or the older generation. It is also the problem of the younger generation thanks to the sedentary job and the lifestyle. So as the saying goes, prevention is always better than cure. So why not start early in life and use Ashtang Chikitsa as a prevention? So now I'd like to introduce you all to Swami Raj Vibhuji, a rare Kumbhak yogi. Sabne Kumbhak ka naam to suna hoga, kahin na kahin shayad yoga mein. But hum log yahan par Kumbhak ko use kar rahe hain therapeutically. So our Swamiji, he is a rare Kumbhak yogi and a human exponents expert.
Swami Raj Vibhuji has been transforming lives of thousands of people who have not found any relief even after years of using allopathic medicine, not only in India, but Europe and the US as well. He has taken people out of chronic diseases like thyroid, BP, heart, diabetes, and even life-threatening diseases like cancer. So at Avisa Healing and Fitness, we are reviving Ashtang Chikitsa to address the structural issues of a human being. So what do we exactly mean when we say the structure of the human body? The musculoskeletal system is one of them. How the structure of the human body can function in its best possible way, that's our purpose at Avisa Healing and Fitness. It's a profound way of addressing the various aspects of a human body. Now let's come to the very interesting part of the webinar. Who is this webinar for? Strange question, right? So people who are tired of temporary treatments and are looking for a natural and permanent solution. For people who want to take charge of their health in their own hands and are willing to work on themselves to come out of their health problems. So reversing neuromusculoskeletal problems, with Ashtang Chikitsa, freedom from pain and medicine. So Swamiji will be talking about the Asht Sharir, the eight softwares in the body. I'll just brief you about it and you will get a brief description in Swamiji's video as to what is the Asht Sharir or the eight softwares that are there in our body. So Srishti Sharir, Garbha Sharir, Dosha Sharir, Marma Sharir, Pramana Sharir, Sankhya Sharir, Prakriti Sharir, Vikriti Sharir. So as far as neuromusculoskeletal problems are concerned, the Prakriti and the Vikriti Sharir is the one that we are most concerned with. Prakriti, as the name denotes, it's nature, the natural thing of a human being to regenerate, the regenerative factor of the body. Vikriti is exactly the opposite, the degenerative factor of the body. We all know, especially when women enter their menopause, they start having their degeneration, and what surfaces is the pains, aches, inflammation, stiffness. So we need to balance out the regeneration and the degenerative factors. So that is exactly what we do with Ashtang Chikitsa. Imbalances ko hum log heal karte hain Ashtang Chikitsa se. So Ashtang Chikitsa can heal. Of course, these are a few common problems that we see among our participants. Knee pain, lower back pain, hip issues, pain in the leg, drop foot, spine-related issue, slip disc, disc bulge, weak spine, spondylitis, frozen shoulder, drooping shoulder, tennis elbow, rheumatoid arthritis, osteoarthritis, osteoporosis, dislocation, neuropathy, or the nerve issue. So Ashtang Chikitsa can also heal certain chronic diseases. For example, muscular dystrophy, multiple sclerosis, TMJ disorder, varicose veins, psoriatic arthritis, Ehlers-Danlos syndrome, spinal stenosis, myasthenia gravis, Bell's palsy, cervical spondylosis, carpal tunnel syndrome, ataxia, Guillain-Barré syndrome, AVN, Alzheimer's disease, dementia, glaucoma, vertigo, ankylosing spondylitis. So let's hear from Swami Raj Vibhuji. Unhe hame kya batana hai, how to get out of our current problems and to enhance our quality of life.
Thank you so much for listening to me patiently. I'll just tell you how we will proceed in the webinar. In the meanwhile, quickly write down in the chat box your problems and your contact numbers. I will be reading out these questions at the fag end of the webinar. So now you're going to listen to the recorded video of Swamiji. After that, we will be inviting somebody live who has been a participant of Ashtang Chikitsa online therapeutic class. And he or she will be describing his journey of Ashtang Chikitsa. Then we will be sharing the program details. And last but not the least, the most awaited part of the webinar, where you would be getting your questions answered by Swamiji. Of course, we would try to do as many questions as possible in the limited time frame. So please, likh dali aapke problems, jisse aap pareshan ho rahe hain, and you are not able to enjoy your life to the fullest. Thank you so much for listening to me patiently. Over to Anil ji to share the video. Thank you so much. So let's start. Neuromusculoskeletal problem. We are talking about neuromusculoskeletal problem. आपके शरीर में हड्डियों का, मांसपेशियों का और नसों का जो गठजोड़ होता है, they actually create every movement in your body. आपके शरीर में वही movement create करना है. So I'll take one example and let's go ahead understanding why problem happens and what is the solution. मैं एक example से शुरू करूंगा और उसको लेके हम समझेंगे. So suppose, what is the most common problem at this point of time? सबसे common problem क्या है आज के समय? Knee pain. Let's take knee pain as an example and understand what we are talking about. हम बात क्या कर रहे हैं? उसके बारे में knee pain से start करते हैं, right? So some person who got an injury in one of the knees will get a knee problem in that leg. है कि नहीं? अगर एक knee injury किसी का हो जाता है तो वो उस घुटने में उसको परेशानी होगी. और अ स्पोर्ट्स पर्सन हु हैज समहाउ डैमेज्ड वन नी, एक अगर घुटने को किसी तरीके से एक स्पोर्ट्स के पर्सन ने, एक बंदे ने अगर डैमेज कर दिया है तो वहां पे प्रॉब्लम आएगी. बट दैट इज लोकलाइज्ड प्रॉब्लम. डज एवरीबडी हैज डैमेज देयर नीज? क्या सभी ने अपना नी डैमेज कर दिया? नो. People are getting into, still getting into problem. Then, when you go to the doctor with your knee problem, जब आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं अपने घुटने की प्रॉब्लम लेके, and the most common thing that you hear is degeneration in the joint. जो सबसे common चीज है, जो सबसे पहले डॉक्टर बोलता है, वो तो आपके घुटने घिस गए हैं, isn't it? Degeneration. So the next thing can be degeneration. यानी कि आपके नी घुटने में जो कार्टिलेज था वो बन नहीं रहा, वो घिस रहा है, वो प्रॉपरली बन नहीं रहा. उसको बनना भी चाहिए था, रीजनरेशन भी होना चाहिए. रीजनरेशन इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ दिस ह्यूमन सिस्टम, बट रीजनरेशन इज नॉट हैपनिंग प्रॉपरली, डीजनरेशन इज हैपनिंग. दूसरा कारण हो गया. नाउ सम पर्सन गोज टू अ डॉक्टर विथ अ सोलोन नी, इन्फ्लेमेशन इन द नी, लालीपना है उसके घुटने में, इन्फ्लेमेशन है, सूजन है. The doctor will still say there is a localized problem at the knee. वो कहेगा एक्सरे करा लो, वो कहेगा जाके स्कैन करा लो, सीटी स्कैन करा लो, एंड ही वुड ट्राई टू सी द प्रॉब्लम देयर इटसेल्फ. वहीं पे वो प्रॉब्लम ढूंढने की कोशिश करेगा और सोल्यूशन ढूंढने की कोशिश करेगा. बट डू यू नो वाई इन्फ्लेमेशन हैपन इन योर बॉडी? वाई इन्फ्लेमेशन क्यों होता है, सूजन क्यों आ जाती है आपके जोड़ों पे? शायद आपका लिवर ठीक नहीं है. इफ योर लिवर गेट्स इंपैक्टेड, देयर विल बी इन्फ्लेमेशन इन द बॉडी. इफ योर डाइजेशन इज नॉट प्रॉपर, देयर विल बी इन्फ्लेमेशन इन द बॉडी. थर्ड थिंग, इफ देयर इज एन इंक्रीज्ड यूरिक एसिड इन योर बॉडी, योर किडनी इज नॉट फंक्शनिंग प्रॉपरली, देन ऑल्सो देयर विल बी इन्फ्लेमेशन. सो क्या इसका रीजन ढूंढा गया आपके लिए, व्हाई दिस इन्फ्लेमेशन इज हैपनिंग? नो. सो इवन इफ you go for a liver test, liver will not show any sign of damage till it gets damaged to 95%.
95% जब तक लिवर का डैमेज नहीं होगा तब तक लिवर के टेस्ट में कुछ भी नहीं आने वाला. सो योर प्रॉब्लम विल रिमेन अनडायग्नोज. यूजुअली दिस डायग्नोसिस आर नॉट डन. तो इन्फ्लेमेशन क्यों है यहां पे आपके जॉइंट में? प्रॉब्लम क्यों? बिकॉज देर इज अ लिवर प्रॉब्लम, बिकॉज देर इज अ किडनी प्रॉब्लम, बिकॉज देर इज एन इश्यू विथ डाइजेशन. नाउ रचना जी सेड आफ्टर मेनोपॉज ऑस्टियोपोरोसिस ऑस्टियोआर्थराइटिस इज वेरी कॉमन. यस, व्हाट डज इट मीन ऑल्सो? आपका घुटना का दर्द का रीजन क्या हो सकता है? हॉर्मोन इम्बैलेंस, इज इट? अनदर रीजन इज हॉर्मोन इम्बैलेंस. हॉर्मोन इम्बैलेंस होगा तब भी आपके घुटने में दर्द आएगा, कमर में दर्द आएगा, लोअर बैक पेन एंड योर नी पेन कैन हैपन. सो व्हाट आर यू डूइंग टू बैलेंस योर हॉर्मोन्स? देयर इज नो वे, कोई तरीका नहीं है. नाउ इफ द ऑस्टियोपोरोसिस हैज हैपेंड, हड्डियां अगर ब्रिटल हो गई, कमजोर हो गई हैं, पोरस हो गई हैं, बहुत जल्दी टूटने की आशंका रहती है इसके अंदर. इफ दे हैव बिकम ब्रिटल बाय कैल्शियम, हाउ मेनी पीपल हैव कम आउट ऑफ ऑस्टियोपोरोसिस By taking calcium? Not even a single example. एक भी example नहीं है. Rather, do you know if you take long-term calcium, the chances of breast cancer will increase by 200%. So, I'm just trying to tell you, don't see problem as a localized deficiency or disalignment or some kind of a breakdown at a localized position. The discrepancy at a localized position is not the only way to look at a problem. It can happen due to many reasons. So what we are talking about is there are 8 major factors, 8 karan hain, because of which one problem happens, jiski wajah se ek problem aati hai. So if you really want to come out of problem, then you will have to work upon these 8 factors. 8 karanon pe kaam karna padega. This is Ashtang Chikitsa. Now, in the last 50 years, पिछले 50 साल 100 साल तक का आप ले जा सकते हैं. There is example for that. Nobody has come out of their issues. घुटने आज तक किसी के ठीक नहीं हुए ना. Nobody has come out of their knee problem. ज्यादा से ज्यादा to the extreme, what the doctor will say, do a knee replacement. अपने घुटने बदलवा लीजिए. So what does it mean? It cannot be treated. According to the modern treatment, it cannot be treated. Ye theek ho hi nahi sakta. So I would tell you to remember your grandfather, grandmother. Apne dada, dadi, nana, nani ko yaad karein zara. Kya unko itni age mein problem thi? Did they have problem at this age? No. So why deterioration or the problem was not happening at that time? To this scale. Is scale mein us samay problem ho hi nahi rahi thi. Aaj kyon ho rahi hai? Because the system has gone weak and we are not doing anything on this human body to strengthen it. Isko mazboot karne ke liye, strong karne ke liye, hum koi kaam nahi kar. So let's start. Ashtang Chikitsa. The first thing, when I'm talking about sharira, the word sharira means body and mind both. Jab main aapko bolunga sharira, iska matlab body as well as mind. Because in Kumbhak Paddhati, in Kumbhak Kalachar or Ayurved Kalachar, in Yoga Kalachar, there is nothing called as mind separately. It's always Sharira. Both body and mind complex is called as Sharira. Main ek example doon aapko. Let's take example. Open your mouth and try to think. Apna muh kholiye aur sochne ki koshish kijiye. Open your mouth and try to think. Oh, it becomes difficult. 50 किताबें पढ़ लीजिए, दिमाग को रोकने का कोई तरीका नहीं मिलेगा. And just a little bit, if you know how it works, ये काम कैसे करता है, अगर ये आपको मालूम चल गया तो एकदम से पकड़ लेते हैं. You just catch it then and there. तो मुंह खोल के आप सोच नहीं पा रहे. So is your action and your mind different? Is your body and mind different? No, it is not different. ये अलग नहीं. So your body and mind complex constantly strives to live. ये आपका शरीर हमेशा एक जद्दोजहद में रहता है जिंदा रहने के. हाँ या ना? So there is something called as prakriti, new cellular formation. नए नए सेल्स और टिश्यूज आपके शरीर में बनते हैं.
एंड दे देर इज अनदर एस्पेक्ट कॉल्ड विकृति. लॉट ऑफ सेल्स विच हैज एज्ड दे डाय. बहुत सारे ऐसे सेल्स और टिश्यू जो आपके शरीर में काम नहीं कर पा रहे ठीक से, वो खत्म हो जाते हैं. आफ्टर अ सर्टन टाइम पीरियड, सर्टन एज, दे वेयर ऑफ. दिस इज वेयरिंग ऑफ इज कॉल्ड एज विकृति एंड प्रोडक्शन इज कॉल्ड एज प्रकृति. राइट, ये दो चीज हमेशा चल रही है. देर हैज टू बी अ बैलेंस ऑफ दीज टू थिंग्स, मैन्युफैक्चरिंग एंड रिलीज. ये दो चीजें हमेशा बैलेंस में होना चाहिए. Now, I'm giving you another example. We will take examples so that you understand what I'm saying. बहुत सारे example लेंगे समझने के लिए कि हम क्या बोल रहे हैं. ये these are things you know already, but you are not paying attention to your body. आप ये चीज जानते ही हैं, मगर वहां पे ध्यान नहीं जा रहा आपका. So when there is a polluted area, you enter a polluted area. एक बहुत ही प्रदूषित जगह पे आप जाते हैं. If you watch your breath, अगर अपनी सांसों को जरा ध्यान दे सांसों पे, what happens more, inhalation or exhalation? जरा सोचिए, please think about it, because your body is the primary responsibility. क्या करते हैं आप, ज्यादा inhale करते हैं, ज्यादा exhale करते हैं, ज्यादा सांस लेते हैं छोड़ते हैं, ज्यादा छोड़ते हैं आप, लेना नहीं चाहते आप. Your body doesn't want to. अगर धुआं कहीं भरा है तो आप देखेंगे आपकी सांस रुक जाती है. You don't take in, you try to exhale more. If you get tired, agar aap thak jate hain, what is tiredness? Thakna kya hua? Lot of toxins in the body, isn't it? What do? You do long exhalation. This is what you do. You do long exhalation, less inhalation. Now, for holidays, if you go to a hill station, agar holiday ke liye aap hill station mein gaye, what happens more? Inhalation. If you observe, you inhale more. जब भी आपके शरीर में सही सिचुएशन मिलती है, if there is a right situation, your body wants to manufacture more, it inhales more. When there is a bad situation, your body wants to throw out more. आपका शरीर चीजें बाहर निकालना चाहता है, more exhalation. So how is your environment, nearby environment? आपने आसपास के वातावरण का क्या हाल किया? आपने नहीं, मैं तो कहूंगा सभी ह्यूमैनिटी, आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट ह्यूमैनिटी, आई एम जस्ट सेइंग इट इन दैट वे. हमने क्या किया वातावरण का, खराब कर दिया. डू यू थिंक योर बॉडी वॉन्ट्स टू इनहेल मोर और एक्सहेल मोर? इट वॉन्ट्स टू इनहेल लेस एंड एक्सहेल मोर. सो इज कंस्ट्रक्शन हैपनिंग मोर और डिस्ट्रक्शन हैपनिंग मोर? लॉट ऑफ डिस्ट्रक्शन, नो कंस्ट्रक्शन. सो आपके घुटने घिसेंगे कि नहीं घिसेंगे? बन तो रहे नहीं, आपने सिचुएशन नहीं छोड़ी. व्हाट काइंड ऑफ फूड यू आर ईटिंग? भोजन कैसा करना चाह रहे हैं? जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड, इज इट? योर बॉडी डजंट वांट टू टेक इट, लेना नहीं चाहता, कभी कभी उल्टी कर देता है, बाहर निकाल देता. योर बॉडी प्यूक्स इट आउट ऑल्सो समटाइम्स. वो बाहर निकालना चाहता, इट डजंट वांट टू टेक इन. सो रीजनरेशन विल हैपन मोर और डीजनरेशन विल हैपन मोर? डीजनरेशन विल हैपन मोर एंड कोरिलेटेड विद द सिचुएशन. इसीलिए आपके जॉइंट्स घिस रहे हैं, उनमें दर्द आ रहा है. रीजनरेशन नहीं हो रहा, नई चीजें नहीं बन रही, घिसे जा रहे हैं. सो देयर इज एन इंबैलेंस ऑफ प्रकृति एंड विकृति. इसका बैलेंस होना चाहिए था, मगर ये बैलेंस नहीं हो पा रहा है. सो ये दो का अगर आप बैलेंस नहीं बनाएंगे, देयर इज नो चांस ऑफ रिकवरी. सो व्हाट आर यू डूइंग टू क्रिएट अ बैलेंस ऑफ दीज टू थिंग्स? You are not doing anything. तो अपना ट्रीटमेंट करेंगे नहीं तो होगा कैसे? फर्स्ट ऑफ ऑल, सो दिस इज द फर्स्ट थिंग दैट वी नीड टू गेट टू, अ बैलेंस ऑफ प्रकृति एंड विकृति, अ बैलेंस ऑफ रीजनरेशन एंड डीजनरेशन, एंड देयर इज अ मेथड टू डू इट. इसका एक तरीका है करने का. अगर आप अपने आप को बचाना चाहते हैं, व्हाट डू यू डू? समबडी इज हिटिंग यू, कोई आपको मार रहा है, यू फील डैमेज ना, यू थिंक देयर विल बी अ डैमेज. What do you do? क्या करते हैं आप? सांस रोक के टाइट कर लेते हैं अपने आप को. You hold your breath and tense your body, isn't it? Yes or no? आप जानते हैं इस बात को, ऐसा नहीं है. Whatever I am saying, you know it already. तो आप सांस रोक के बचाते हैं ना. अगर हॉरर मूवी देख रहे हैं, if you are watching a horror movie, there are certain scenes that you don't want to watch. देखना नहीं चाहते ना, हाथ रख लेते हैं आंखों पे.
एक बच्चों बच्चे को देखो, सी अ किड, द किड विल क्लोज द आईज, सो यू होल्ड योर सेंसेस ऑल्सो टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ, अपने आप को बचाने के लिए अपनी दृष्टि को, कहीं पे खराब स्मेल आया तो आप रोक लेते हैं ना सांस, यू होल्ड योर ब्रेथ, इफ देयर इज अ बैड साउंड यू क्लोज योर इयर्स, आप नहीं सुनना चाहते इसको, यू होल्ड योर सेंसेस, सो होल्डिंग योर ब्रेथ, होल्डिंग योर सेंसेस इज कॉल्ड एज कुंभक, इसको नाम दे रहे हैं हम, सो इट इज नॉट जस्ट ब्रेथ होल्ड, इट इज द होल्ड ऑफ सेंसेस ऑल्सो, आपकी पंच तन्मात्राएं जो है, शब्द स्पर्श रूप रस गंध, ऑल द फाइव सेंसेस, यू होल्ड द सेंसेस टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ, सो देयर इज अ वे ऑफ क्रिएटिंग मोर प्रकृति एंड बैलेंस आउट द विकृति, यू कांट स्टॉप विकृति, देखियो देखिए आप डिजनरेशन स्टॉप नहीं कर सकते, दिस इज अ नेचुरल प्रोसेस ऑफ लाइफ, यू विल एज बट यू मस्ट एज ग्रेसफुली, ठीक है, तो हाउ टू बैलेंस विकृति, देयर इज अ मेथड टू बैलेंस विकृति, अष्टांग चिकित्सा विल गिव यू दैट मेथड टू एनहांस प्रकृति एंड बैलेंस द विकृति, सो देन नेक्स्ट थिंग, व्हेन देयर इज अ रीजनरेशन, कोई नई चीज पैदा हो रही है, सो इट विल एक्सपैंड, Isn't it? वो फैलेगा, एक शिशु इतना छोटा सा पैदा होता है, there is a little infant which gets born and then the infant expands, isn't it? This expansion factor is called as samkhya. The real word for expansion is samkhya or proportionate expansion. This is called as proportionate expansion. सही तरीके से संतुलित विस्तार, इसको क्या कहेंगे, संतुलित विस्तार. Suppose your one hand becomes long, the other hand remains short. एक हाथ लंबा हो गया, एक हाथ छोटा रह गया. Will you get joint problem in one of the shoulders? आपको एक shoulder में joint problem आएगी ना? So if you have one leg a little longer than the other leg, एक पाँव ज़्यादा लंबा है, दूसरा पाँव थोड़ा छोटा है. So you'll get knee pain in one leg. आपके एक पाँव में knee pain होगा. You'll get hip pain at one side of the hip. If your body is not aligned, the right side and the left side is not aligned, you will get a problem. Neuromusculoskeletal problem. Agar aapki ek muscles khich gaye because of uneven expansion, skin dheeli ho jati hai na, skin becomes flabby when there is an uneven expansion. You get stretch marks, isn't it? You know what is stretch mark? You get stretch mark because there is an uneven expansion. Asantulit vistar agar hota hai, to bhi aapki body mein problem aa sakti hai. At muscles, at joints. Aapki maspeshiyon mein problem aa sakti hai. Maspeshiyan phat sakti hai. Aapke joint mein problem aa sakti hai. Hai na? Wahan pe. So, disalignment. If you see at this point of time, most of the people do not even walk straight. The way we are sitting, the way we are living our life, we don't even sit straight. Kitne log seedha baithte hain? You always take a backrest, isn't it? So there is always, there will be, if you don't use your body proportionately, there will be disalignment. Aur aapki joint problem disalignment ki wajah se bhi ho sakti. There are three basic disalignment that happens in the body. Teen basic disalignment hai. Nabhi get disaligned. We call it dharan. Your chest can get disaligned. Aapki chhati disalign ho sakti hai. That part is called as kaudi. And your legs can get disaligned. Aapke jaanghe disalign ho sakti hai. That is called as nale in the local terminology. Nabhi, kaudi, nale. Now, if your nabhi, if your navel get disaligned, you'll get into digestive issue, metabolic issue. Aajkal diabetes bahut ho raha na? Aajkal diabetes bahut ho raha. Do you know one of the reason of diabetes is disalignment of the navel? But nobody is correcting it. If you have asthma or allergies, respiratory disease, corona is also a respiratory thing. People's respiratory capacity is going down because of the disalignment of kaudi or the chest factor, and the disalignment of the thighs or the legs will get you into hip problem, knee problem,
ankle problem, sciatica, those kind of things. So what are you doing to balance it? आप क्या कर रहे हैं इसको बैलेंस करने के लिए? तो एक काम करें, let's see how do we balance. हम बैलेंस कैसे करते हैं देखें जरा. अपने दाएं हाथ को पकड़ लें, hold your right hand over the top and try to pull it, खींचने की कोशिश करें. Just pull on the left side, बाईं तरफ खींचने की कोशिश करें. When you pull, what do you do? ये जोर लगाने के लिए आप क्या करते हैं? You hold your breath, yes or no? सांस रोकी आपने? Even if you have to align yourself, what is the basic key? वो कुंजी क्या है? वो चाबी क्या है? It is kumbhak. It is holding your breath. So if you use breath hold in a particular manner, you can align the whole body. That is what we teach in Ashtang Chikitsa. How to align your body? And once your body is aligned, you will feel very light. आपको हल्का महसूस होगा. You lose excess of weight. जो भी आपके शरीर में बचाने के लिए शरीर ने कुछ भी किया है वो आपका ठीक हो जाएगा. So samkhya sharir, this is the second factor. Now again, if you have to align or samkhya, if you have to correct the samkhya, you have to use kumbhak. Now let's go. Let's go to the third part, pramana. Now one more thing in samkhya, what I want to actually tell you, that there is a way of doing a movement and holding the breath. Agar aapko tarika pata hai na, how to align, how you want to align your navel, how you want to align, how you can align your chest, agar ye tarika pata hai na, then only you will be able to align. So it needs a little commitment. Ek thoda committed atmosphere chahiye hota hai uske liye. That is why we teach it in the class. Hum class mein sikhate. Now the fourth aspect, pramana sharira, prakriti, vikriti, sankhya, pramana. Chauthe pe aa gaye hum, pramana. Pramana means density. Iska matlab hota hai density, gurutva, bhar. Density. Isi ko dhatu bhi kehte hain. We call it dhatu. There are different types of tissue in your body, isn't it? Aapke sharir mein alag alag tarike ke koshikaye hain. Like bone is very much dense. Haddi jo hai wo bahut bhari hoti hai. Your muscles is less denser than your bone. आपकी जो मांसपेशियां है वो उससे कम घनत्व है उसमें. और आपके फैट में, एडिपोज टिश्यू जिसे कहते हैं, योर फैट टिश्यू और एडिपोज टिश्यू इज वेरी लाइट कंपेयर टू द मसल्स एंड बोन्स. जिनके शरीर में मसल ज्यादा होगा उनका वेट ज्यादा होता है. पीपल हु हैव डेंसर बोन्स एंड मसल्स, देयर वेट इज हाई इवन दो दे आर लीन. वो पतले होने के बाद भी उनका भार ज्यादा होता है. So there are different kinds of tissues. This is called as sapta dhatu. Seven different density tissue ki hai aapke sharir. There are seven different densities, tissue of different densities. Rasa, rakta, mansa, medha, asthi, majja, shukra. These are seven densities. Ye alag alag bhar ke tissues hain. If the density becomes less, if you lose the density, your organ functioning will not happen properly. आपके अंदर जितने भी organs हैं, heart, liver, lungs, kidney, ये जितने भी organs हैं ना, इनको काम करने के लिए there is a density required. So we are losing on the density of our organ. हमारी organ weak हो रही है. What is diabetes? Your pancreas is not functioning properly. Your liver is not functioning properly. What is hypothyroidism? Your thyroid gland is not functioning properly. It has also a relation with liver. What is kidney disease? Your kidney is not functioning properly. Organ damage aajkal jyada hai. You will see more chronic disease are there. Organs are related disease. So how do you correct your organ? Suppose there is a joint pain due to liver dysfunction. Liver ke karan aapke sharir mein joint pain, inflammation. So you will have to correct the liver. Aapko liver theek karna padega. Is there a medicine to correct liver? No, there is no medicine to rejuvenate your organ. आज तक कोई दवाई नहीं बनी है आपके हार्ट को ठीक करने के लिए, आपके किडनी को ठीक करने के लिए, आपके लिवर को ठीक करने के लिए, आपके पैनक्रियास को ठीक करने के लिए, आपके लंग्स को. There is no medicine. There cannot be a medicine. दवाई हो ही नहीं सकती है. So you will have to work internally. आपको अंदर काम करना पड़ेगा. अंदर आप काम कैसे कर सकते हैं? बाहर तो कर सकते हैं. यू कैन डू एक्सरसाइज, यू कैन डू वेट ट्रेनिंग, इजंट इट? बट पीपल इनटू स्पोर्ट्स एंड वेट ट्रेनिंग एंड एक्सरसाइज, दे आल्सो गेट डायबिटीज, दे आल्सो गेट हार्ट अटैक.
चालीस चालीस साल के जवान जो है वो बॉडी बिल्डर्स वो हार्ट अटैक आ रहा है. एक्सरसाइज कैन नॉट रिजुवेनेट योर ऑर्गन. एक्सरसाइज से आपका हार्ट स्ट्रांग नहीं होने वाला. सो हाउ विल इट हैपन? ये होगा कैसे? शुड वी डू ए लिटिल एक्सपेरिमेंट? एक एक्सपेरिमेंट करें. नाउ कीप योर लेफ्ट पाम लाइक दिस. अपने बाएं हथेली को ऐसा रखें, दाएं मुट्ठी बांध ले दाएं हाथ से. मेक अ फिस्ट फ्रॉम द राइट हैंड. कीप योर लेफ्ट पाम लाइक दिस एंड ट्राई टू पुश योर लेफ्ट पाम वेरी हार्ड. जोर से धक्का दीजिए अपने बाएं हथेली को. पुश कीजिए, जोर से पुश कीजिए. हाउ डू यू क्रिएट दिस स्ट्रेंथ ऑफ पुशिंग? ये जो शक्ति आप क्रिएट करें, ये जो स्ट्रेंथ पैदा कर रहे हैं धक्का देने का, कैसे कर रहे हैं? यू आर होल्डिंग योर ब्रेथ. यू आर होल्डिंग योर ब्रेथ बिहाइंड. करके देखिए दोबारा. अगेन डू इट अगेन. सी, पुश इट हार्ड. यू होल्ड योर ब्रेथ. सांस रोकते आप, बट सांस रोक के By holding the breath, where are you creating the trigger? वो trigger कहाँ? वो effort कहाँ create कर रहे हैं? Here, यहाँ पे कर रहे हैं. Effort बाहर कर रहे हैं. External effort डाल रहे हैं ना? You are making an external effort. By holding your breath, you are making an external effort. So when you lift something, तो ये भार आप उठाते हैं. So how do you lift weight? Weight कैसे lift करते हैं? You hold your breath. You can't lift weight without holding your breath. You hold your breath. And you, when you lift weight with the right hand, suppose कीजिए आप दाएं हाथ से weight उठा रहे हैं, the trigger goes to the right hand muscles. दाएं हाथ के muscle में trigger चला जाता है, and this becomes strong. Your right hand muscle grows. ऐसा ही होता है ना, bodybuilding ऐसा ही होता है ना. This is what how weight training and bodybuilding happens, isn't it? So by holding the breath, you are creating an external trigger. Now, very important part of this webinar. You hold your breath and do not move your body. What will happen? आप सांस रोक लें, अपने शरीर को बिल्कुल ना हिलाएं. क्या होगा? What will happen? You are not creating an external trigger. अब बाहरी दिशा नहीं दे रहे इसको. तो कहां जाएगा ये? डायरेक्शन कहां जाएगा? इंटरनली योर हार्ट रेट विल इंक्रीज. आपके हार्ट बीट से हो जाएगी ना, गर्मी लगने लग जाएगी शरीर. यू स्टार्ट स्वेटिंग आफ्टर सम टाइम. पसीना आ जाएगा. वेयर डिड द ट्रिगर गो? इनसाइड. So by breath hold, you can create an internal trigger. Can you direct it towards your heart, towards your liver, towards your kidney, towards your thyroid, towards the other organ and make it strong? Iske alawa koi chara nahi hai. Dekh lijiye. How you made one hand more stronger than the other? Ek haath kaise aapka zyada taakatwar ho gaya dusre se? Because you worked with that hand more, isn't it? Aapne us haath se zyada kaam kiya. And how did you work? Breath hold and direction. Breath hold and direction. That hand became strong. So if you do breath hold and direction inside, that organ will become strong. This is the only way. There is no other way. So how you can make rejuvenate your liver? How you can make your liver strong? How you can make your heart strong? By us creating a specific direction. This is Kumbhak therapy, which is a part of Ashtanga Chikitsa. So how do you correct the Pramana Sharira or the organ body? By creating an internal trigger. ठीक है? तो और दूसरा तरीका, there is no medicine for that. कोई दवाई नहीं है उसके लिए. And there cannot be a medicine. उसको कोई दवाई बन नहीं सकती. So at this point of time, everybody's organ is getting weak. Not even people like you, for youngsters also, छोटे बच्चों के भी organ weak हो रहे हैं. इस वक्त ये जरूरी है कि अंदर अंदरूनी काम किया जाए. It is important to work inside and rejuvenate your organ, make your organ strong. Now let's come to the other part, which is marma. Your organ, muscles, bones, they all work together, isn't it? Aapka heart, aapke muscles, your nervous system, muscles, bones, they all work together. If you take out heart, you will not be able to move. You will not be able to live. If you take out liver, you will not be able to live. So they all work together. So there are junctions. ऐसी जगह है जहां पे की मूवमेंट होती है. देर आर जंक्शन. मसल एंड नर्व जंक्शन, मसल एंड बोन जंक्शन. टू बोन्स एंड देर इज अ जंक्शन. ऐसा ही है ना, दो हड्डियों के बीच में एक जोड़ है. ऑर्गन आपकी आंतों के बीच में, लंग्स, ऑर्गन्स एंड द एक्सटर्नल बॉडी इज कनेक्टेड. ये सब जुड़ी हुई है कहीं ना कहीं जुड़ी हुई. ये जो जंक्शन पॉइंट है, दिस जंक्शन पॉइंट ऑफ द वेरियस ऑर्गन्स इज कॉल्ड एज मर्मा.
इफ दिस जंक्शन पॉइंट इज ओके लुब्रिकेटेड एंड फ्लेक्सिबल यू कैन परफॉर्म बेटर. अगर ये जंक्शन पॉइंट ठीक से काम कर रहे हैं, ठीक से मूवमेंट कर रहे हैं, योर ऑर्गन फंक्शन विल हैपन प्रॉपरली. सो दीज आर कॉल्ड मर्मर्स. सो मर्मर नीड्स अ कॉन्स्टेंट रिजुवनेशन. इनसे इनको कॉन्स्टेंटली एक तरीके से मूवमेंट देना पड़ता है टू कीप इट फाइन. वी नीड टू एक्चुअली कीप मेक द मूव इन अ पर्टिकुलर वे कॉन्स्टेंटली. फॉर एग्जाम्पल, आई एम गिविंग अनदर एग्जाम्पल. इफ यूर मर्मर्स आर नॉट फंक्शनिंग, देर आर टू काइंड ऑफ सर्कुलेटरी मूवमेंट इन योर बॉडी. आपके शरीर में दो तरीके का मूवमेंट होता है, ब्लड सर्कुलेशन एंड लिम्फ सर्कुलेशन. ऐसे मान के चलिए, जस्ट थिंक अबाउट इट, देर आर टिश्यूज एंड सेल्स, आपकी कोशिकाएं हैं. द वेस्ट प्रोडक्ट गेट्स थ्रोन आउट ऑफ देयर वॉल्स. वो अपने बाहर अपना वेस्ट छोड़ देते हैं. And by movement of tissues and cells, these waste product comes to a certain place called joints or lymph node. अंग्रेजी में उनको lymph node कहते हैं. All your joints are lymph node. आप ऐसे कट करते हैं तो आवाज आती है ना. If you just tense the joints, there will be a sound. टक से आवाज आएगी ना. क्या हुआ? Gases release हुई. There is a release of gases and toxins. So it only happens through movement. वो बिना movement के नहीं होगा. Blood circulation can happen without movement because there is a pumping organ. एक heart है जो blood circulation करवा रहा है. Lymph का कोई circulation नहीं करवा रहा. It will only happen by movement of the body. So if you move the body in a particular way, these toxins, they go out of the body. There is a constant rejuvenation of cells. Internal environment साफ बनेगा आपका, तभी there will be प्रकृति, न्यू सेल्युलर फॉर्म, बेटर सेल्युलर फॉर्मेशन. अगर वो एनवायरमेंट ठीक नहीं होगा तो रॉन्ग सेल्युलर फॉर्मेशन कॉल्ड, एंड दिस इज कॉल्ड एज कैंसर. गलत सेल बनते हैं तो कैंसर कहते हैं ना उसी को. सो बिकॉज ऑफ एन इंटरनल एनवायरमेंट, कैंसर हैपन्स बिकॉज ऑफ अ कैंसरस एनवायरमेंट. और उसके लिए इफ यू वॉन्ट टू कम आउट ऑफ दैट, देन देयर शुड बी कॉन्स्टेंट रिजुवनेशन ऑफ मर्म. तो इसमें हम मर्म अष्टांग चिकित्सा में, देर इज अ पार्ट इन अष्टांग चिकित्सा, देर इज अ पार्ट कॉल्ड एज अंग न्यास एंड मर्म विन्यास, विच एक्चुअली वर्क्स अपॉन देर इज अ पर्टिकुलर मूवमेंट इन अ पर्टिकुलर वे विथ अ पर्टिकुलर काइंड ऑफ ब्रीदिंग. इट्स अ पार्ट ऑफ अष्टांग चिकित्सा. नाउ गो अ लिटिल फर्दर. नाउ एवरीथिंग इज रेडी फॉर फंक्शनिंग ना. टिश्यूज, ऑर्गन, जॉइंट, मर्म, सब कुछ तैयार हो गया. नाउ यू फंक्शन, यू लिव योर लाइफ, यू डू मूवमेंट, यू डू फंक्शन. काम होता है ना. तो फंक्शन, देर आर थ्री थिंग्स विच आर अटैच्ड टू फंक्शन. तीन चीजें हैं फंक्शन के साथ में जुड़ी, मटेरियल, एनर्जी एंड मूवमेंट. फंक्शन मींस थ्री थिंग्स, मटेरियल, एनर्जी एंड डायनामिज्म. इसी को कहते हैं कफ, पित्त, वात. दिस यू मस्ट हैव हर्ड ऑफ. आजकल तो बहुत सारी यूनिवर्सिटी चलती है, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, फेसबुक यूनिवर्सिटी, यूट्यूब यूनिवर्सिटी. So everybody is educated. You know, at least you must have heard of this word called Vata Pitta Kapha. Most of the people do not know what it is. They try to make an idea. But material, energy and dynamism. Kapha, Pitta, Vata. Most of the problem is attributed to dynamism. वात दोष ज्यादातर प्रॉब्लम के साथ में जुड़ा हुआ है. सो व्हाट इज योर जॉइंट प्रॉब्लम, व्हाट इज इट कॉल्ड एज? वात दोष, राइट? मूवमेंट को आप कंट्रोल कैसे करते हैं? व्हाट इज वात? मूवमेंट. वात आल्सो क्रिएट्स पेन. सो मूवमेंट, हाउ डू यू कंट्रोल मूवमेंट? इफ यू वांट टू मूव योर हैंड, हाउ डू यू कंट्रोल द मूवमेंट? अगर आप ऐसे ऐसे तेजी से हाथ हिलाए, देखिए पीछे, अपने पीछे देखिए, हाउ डू यू कंट्रोल दिस मूवमेंट? बाय होल्डिंग योर ब्रेथ इन अ पर्टिकुलर मैनर. अपनी सांसों को एक तरीके से चलाते हैं इसके लिए, यस और नो? यू कंट्रोल योर मूवमेंट बाय होल्डिंग योर ब्रेथ. विदाउट होल्डिंग योर ब्रेथ यू कैन नॉट कंट्रोल योर मूवमेंट. तो वात दोष से बाहर आना तो क्या करना पड़ेगा? If you want to come out of Vata Dosh, what you need to do is control your movement. Kumbhak karna padega ki nahi karna padega?
There is no other way. If you apply joint pain relief sprays or some gel, usse kya hoga? Temporary, you'll get a joint pain relief. Temporary, it's a little temporary. Kya aapka ghutna theek ho jayega? No, it will not happen. So if you want to really have a control over the movement of your body, over your life, then you must practice kumbhak. Koi aur chara hai nahi. So dosha, dosha sharir ko, if you want to correct the dosha, imbalances in your body, the most potent way is kumbhak. Other ways are also available, but they are less potent. There are medicines, all the herbs, Ayurvedic herbs, they do vata pitta kaph balance, but to a certain extent. Keval ek extent sa hi kar sakte hain. They can be a little help, but they cannot be cure. Rejuvenation. If you do kumbhak, this is called as rejuvenation. So neuro problem, usually kehte hain neuro problem. Somebody was talking about so what people were talking about, spondylitis and what else, neuro problem. Now something called as drop foot, neuropathy, hai na? Ye cheez aapne suna hoga. You must have heard of these things. So neuropathy happens on, you don't have a control. Parkinson, again a neuro problem. There is neuro degeneration, degenerative disease, which the doctor will say it doesn't become fine. It doesn't. No, there is no solution for that. There are sometimes autoimmune disorder of nervous origin, which for which there is no solution. Koi solution hai nahi. So I'll tell you some examples. Main aapko kuch example batata hun. So there was a person who was suffering from paralysis. A 65 year old professor of Delhi University, or some associate Delhi University ka koi college hai usme. So he suffered a paralytic stroke and lost sensation in one part of the body. He started doing kumbhak. In 3 months time, he regained the sensation by almost 95% on that part. Now another example, there was a marathon. There is a marathon runner. She's a lady, a lady marathon runner. She started developing drop foot, uncontrolled legs. She couldn't control her legs. Suddenly, uska marathon sab band ho gaya. She was almost like stuck at one place. She started doing kumbhak. And after 4 to 5 months, she reported, I am preparing for next marathon. So there was a person who was suffering from myasthenia gravis, where the muscles are not in control. Aankhe padakti rehti hain, muscles hilte rehte hain. They are in always fluctuating mode. He started kumbhak, and in 3 months' time, he reported that it's gone maximum, like it's gone about 80 to 85% is gone. Another person who was not able to speak for more than 2-3 words, he was not able to speak. Uska voice box related issue tha. It is also a neuro origin. So he started kumbhak in 4 to 5 months time. He said, I can talk for long now. Main kafi samay tak ab bol sakta hu jo pehle nahi bol sakta. So these are examples of people who have done kumbhak, and they have come out of there. The problem of neuro origin, I'm talking about problems you're talking like Parkinson, paralysis and neuropathy. You can actually revive, your whole nervous system can revive. Let's get to the second last part, or the seventh sharira. It is called as garbha sharira. Garbha means a quality. The Sanskrit word garbha means a quality of environment, an environmental quality. So garbha fundamentally is called as quality, and the quality can be created by something called as samskara. Samskara is a way of creating quality.
So garbha means quality. Garbha quality or genetics are correlated. I'm talking about, now I'm talking genetics. When you say garbha sharira, it is your genetics. Your genetics is responsible for your personality, for the quality of your body, how much your body has potential, in what direction, in what vertical. It is your genetics, isn't it? This is called as garbha sharira. The garbha sharira gives you the genetics. Can you correct your genetics? It has also some relation with what you call as karma. When we say samskara, it is called as related to what you have done. So your genetics is also what you have done. Your genetics is also what you have done. So can you correct your genetics? Yes, 99% of your genetics can be changed. Now the modern research says 99% of the total genetical quality is epigenetics, changeable genetics, variable genetics. You can actually change your genetics. So earlier theory of genetics cannot be changed is now burst, is now been bursted. So now you can change your genetics also. If the doctor says, oh, you have a problem because of your genetics, then tell the doctor, please change my genetics, because modern research says genetics can be changed. But they are thinking of stem cells, which is not the right way to approach genetics. I'm telling you, Kumbhak is a way to change genetics. When you do Kumbhak, you are actually applying epigenetic triggers inside the body, which will change your genetics. And that's why people into diabetes, they drop their medicine. People of who have blood pressure issues, they don't need a medicine to control their blood pressure. Whatever genetics you say or what is being said in the world today can be changed. But you have to do certain things in a certain way. Only then it will happen. The last part is Srishti Sharira. Eighth Sharira is Srishti Sharira. Srishti means what? In which you are sunk. Like Srishti for a fish is the sea. Ek machli ke liye samudra Srishti hai. So the water around her is Srishti for her. So for human being, the cosmos, ye Brahmand is Srishti. So it applies lot of forces. Na? What is environment? What is universe? Lot of forces acting. Na? You walk on earth in the force which is called as gravity. Gravity pulls you down constantly. Within this gravity, you walk. So you make an effort against gravity and then you walk. There is a very high environment or the pressure of this atmosphere. Atmosphere ka pressure hai na aapke upar. Uske bawajood bhi aap move karte hain, chalte hain, sab kuch karte hain. You do everything. So this is Srishti. The forces of environment is Srishti. Now I am bringing up something very, very unique and important. Now suppose gravity pulls you down. You know this, gravity pulls you down. Why do you grow tall? Gravity jo aapko niche khichta hai na, gurutvakarshan aapko niche khichta hai. Aap lambe kyon ho jate hain? Ek ped upar kyon ug jata hai? Why a tree grows up? Why a bird flies? Because you must be applying a force opposite to gravity. Yes or no? Aap zor laga rahe honge gravity ke viruddh. आप जानते भी नहीं है, यू डोंट इवन नो नोटिस, बट यू आर अप्लाइंग अ फोर्स अपोजिट टू ग्रेविटी. सपोज कीजिए आपके अंदर दिस फोर्स बिकम्स वीक इनसाइड यू. ग्रेविटी के अपोजिट फोर्स लगाना कमजोर हो गया, आपको कैसा फील होगा? हाउ विल यू फील इन योर बॉडी एंड माइंड? यू विल फील हैवी, पुल्ड बाय ग्रेविटी. आप उठा नहीं पाएंगे ना, हल्का महसूस नहीं कर पाएंगे. यू विल नॉट फील लाइट. हाउ विल यू फील? हैवी. ऊपर नहीं उठा पाएंगे तो नीचे हैवी फील करेंगे. वेयर विल द हैवीनेस इंपैक्ट? ये हैवीनेस कहां असर करेगा आपके जॉइंट पे? इट विल इंपैक्ट द जॉइंट, यस और नो? दिस हैवीनेस इज कॉल्ड एज स्ट्रेस, STRESS. यू टॉक अबाउट स्ट्रेस बट आपको मालूम नहीं है स्ट्रेस क्या है. यू थिंक सिचुएशन क्रिएट स्ट्रेस? नो. पुट 10 पीपल इन द सेम सिचुएशन, 5 will get stressed, 5 will not. It is not the situation. It is your inability to handle a situation creates stress. Aapki kshamta nahi hai agar kisi situation ko handle karne ki, tab aapko usme stress hoga.
So are you doing anything to increase your capability and the capacity to handle situation? No, you are not doing it. So I talked about one force. Ek force ke baare mein baat kiya. The upward force is called Udana in Kumbhak Kalachar, in Kumbhak Vigyana. We call it Udana. Isko hum Udan kehte hain. Have you heard of this word Udan? Udan suna hai naam aapne? Udna, Udan. This has come from the root Udana. That means opposite to gravity force. There are 84 forces which you are struggling every moment from through. 84 alag alag forces mein aap kaam karte hain. Your organs function according to these forces. So which force has gone weak in you because of which you have got into one problem? Aapke andar kaun sa force weak ho gaya jiski wajah se aap problem mein aa gaye? That is what we diagnose in prana shakti diagnosis. Yahi prana shakti diagnosis hai. We find out the force which has become weak in you, and because of that you have got into one problem and then another and then another and then another. This is the root cause. So we do prana shakti diagnosis, and in the 9 weeks you learn the basic module, and you get an extra class where the whole module get customized according to your system. 9 hafte tak aap ek module seekhte hain. There are 3 things in that module which actually takes care of all these 8 aspects. Ye 8 cheezon ka wo dhyan rakhta hai. 3 cheeze hain. The first one is called as Anga Nyasa. The second one is called as Hatha Vinyasa. The third one is called as Kumbhak Therapy. So in 9 weeks, you learn this module of 3 steps, and then you get an extra class of customization where we diagnose you and customize the whole module according to your system and problem. This is Ashtanga Chikitsa. So it takes care of all the Sharira. Sharira means body and mind complex, Prakriti, Vikriti, Sankhya, Pramana, Marma, Dosha, Garbha, Srishti. And it's a cycle. It's a cycle. So if you work upon the body, see, you will never get a magic pill. If you wait for eternity, you'll not get a magic pill. Koi magic dawai nahi ban sakti sharir ke liye. Why? Because this body is, first of all, not designed for chemical medicine. Is your body designed for chemical medicine? No, your body is not designed for chemical medicine. Jab aap ek petrol ki gaadi lete hain, to diesel dalte hain usme. Would you put diesel into a petrol vehicle? No, not never. Common sense, it is designed for petrol. So when your body is not designed for chemical medicine, where does this common sense go? Ye common sense kahan chala jata hai is samay jab apne sharir ko istemal karte hain. That is why more medicine, more disease in the last 50 years. Enough example, isn't it? So you must work upon this body is magical. Let me give you this guarantee. Ye sharir bahut magical hai. Ye theek karta hai apne aap ko. This is the only gadget which is self-corrective, or it corrects itself. Ye khud ko theek karta hai. Aap mauka de isko. You empower your system and you'll see magic happening in your life. So it is important, wherever you invest your time, money, focus, that thing grows. Aapne dawaiyon pe invest kiya pichle 50 saalon mein, kitni badh gayi, wo aapko rule karne lag gayi. Aap health pe invest kijiye, just invest in health and you'll see your health will improve. Not only your health, the health of next generation will improve. So it is our responsibility that we focus on this beautiful system that we have been given or gifted with, and transform our lives, make our lives better. So I'll stop here. Yahan pe main rukunga. So the team will take you forward. Team aapko aage batayenge. Thank you so much for listening to Swamiji patiently. As promised earlier, we will be having somebody live. So I invite Ashok ji to please join the webinar. I think he's already joined, and he will be sharing his journey of Ashtanga Chikitsa. So how his situation was before he started the course, and after the course, whatever benefits he received. Ashok ji, can you hear me?
Is he Mr. Ashok Kumar? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Thank you so much, sir, for joining us tonight. Thank you. Can we have Ashok sir on spotlight, please? Yes, ma'am. He's on spotlight. Rashnaji, he is already on spotlight. Okay. Sir, you can start, please. Hello. Okay, ma'am. Yes. Respected Swamiji, Rachnaji, organizer of the webinar, and staff of Kumbhak Trapi, or jitne bhi participants hain, un sab ke liye, I would like to share my experiences of Kumbhak towards you. और ये सब कुछ करते हुए मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है, क्योंकि मैं भी आप लोगों की तरीके से ये सोचता था कि क्या कुंभक के द्वारा हम इस तरह के लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इससे पूर्व मैंने बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस में और बहुत सारे थेरेपीज में हिस्सा लिया, लेकिन कोई स्टेबल सॉल्यूशन मुझे वहां पर नजर नहीं आया। मैंने रेकी भी की, मैंने योगासन भी किए, मैंने प्राणायाम भी किए, और इसी तरह से बहुत सारे एक्सपीरियंसेस दवाइयों के, एलोपैथी में भी, आयुर्वेद में भी, होम्योपैथी में भी किए, लेकिन मुझे कोई स्टेबल सॉल्यूशन वहां पर नहीं मिला। अंत में जैसे ये कहते हैं कि मर्ग तृष्णा है, कि हिरण कैसे अपनी नाभि के अंदर मणि होती है, उसकी सुगंध इधर उधर देखता फिरता है, तो वही स्थिति हम लोगों की भी थी। हम अपने शरीर से बाहर बाहर की दुनिया को तो देखते रहते हैं, लेकिन हमारे शरीर के अंदर की कैपेसिटी क्या है उसको हम पहचानते नहीं। स्वामी जी का मैंने जब वेबिनार अटेंड किया तो मुझे बहुत बड़ी इंसाइट मिली, और मुझे लगा कि इसमें कुछ सत्य हो सकता है। तो मैंने फिर कुछ दिन बाद उसको रजिस्टर्ड किया अपने आप को 10 वीक वाले कोर्स के अंदर, और उसमें जो जो चीजें मुझे प्राप्त हुई उसको मैं आप लोगों के सम्मुख रखना चाहूंगा। तो सबसे पहले मैं बता दूं, मैं केवल ये सोचता था कि मेरे शरीर में केवल डायबिटीज है जो मेरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। उसके निवारण के लिए मैंने सोचा कि मैं कोर्स अटेंड करूं। तो मैं रेगुलरली 6 वीक तक जब वो कोर्स किया तो मैंने अनुभव किया कि मेरा शुगर लेवल अपने आप में स्वतः ही कम होता जा रहा। तो मैंने उसको नापा और लैब द्वारा जांच कराई, तो कुंभक थेरेपी से पहले मेरी शुगर लेवल करीब करीब 250 विद मेडिसिन रहती थी आफ्टर लंच और डिनर, और फास्टिंग में ये करीब करीब 170-180 के करीब रहती थी। अब उसके बाद में 6 वीक के बाद में जब मैंने लैब से अपनी रिपोर्ट ली तो पाया कि मेरी शुगर लेवल अब विद मेडिसिन 140, और विदाउट मेडिसिन मैंने एक हफ्ता उसको लेकर के बिना दवाई के ही किया तो वो 140 प्लस रहती है। और अब दवाई के साथ में अब कंटिन्यू अगर करता हूँ, दवाई का लेवल भी, स्ट्रेंथ भी कम कर दी, तो उससे 120 के आसपास में अब आने लगी है। तो कहने का अभिप्राय ये है कि 6 वीक के अंदर ये आश्चर्यजनक, किसी भी माध्यम से
मुझे कभी भी लाभ नहीं हुआ था कि जो ये शुगर लेवल इतना कम करते, तो अब मैं बिल्कुल नॉर्मल फील करता। दूसरी बात ये है कि जब मैंने ये कुंभक स्टार्ट किया तो स्वामी जी ने कहा कि सुबह मॉर्निंग में देसी घी लेना है, तो शुरू शुरू में चूंकि देसी घी खाने की आदत नहीं होती इतना, तो एक चम्मच भी वो नहीं लिया जाता था, तो आधा चम्मच से मैंने स्टार्ट किया A2 घी। तो मैंने देखा कि एक हफ्ते के अंदर ही फेस पर ग्लो आना प्रारंभ हो गया, और उसके साथ साथ जो गैस्ट्रिक ट्रबल मेरे शरीर के अंदर होती थी खाना खाने के बाद में और दूसरी टाइम पर, तो वो आज तक 3 महीने के लगभग हो गए, 4 महीने के करीब, तो आज तक कोई प्रॉब्लम इस तरह की मुझे नहीं हुई। तो ये इतना बड़ा एकदम से चेंज 5-6 वीक के अंदर ही अंदर मैंने अनुभव किया। दूसरी बात ये है कि जो इससे भी बड़ी चीज, जिसको मैं ये सोच बैठा था कि कभी ये ठीक नहीं होगा, मेरी बैक पेन थी रीढ़ की हड्डी में पीछे, और वो करीब 50 वर्षों से एज इट इज चल रही थी। उसको मैंने अब सोच लिया था कि अब ये कभी भी ठीक नहीं होगी, न उसकी कोई दवा लेता था न उसका कोई कुछ करता था। मैंने कहा ये तो मेरे जाने के साथ ही जाएगी, अब नहीं जाएगी। तो लेकिन आश्चर्य ये हुआ कि 8 वीक के बाद में वो जो पेन था बिल्कुल गायब हो गया। अब बिल्कुल भी, अब मैं आराम से लगभग 1 घंटा भी स्ट्रेट बैठ सकता हूँ, मेडिटेशन करता हूँ। तो पहले मुझे पीछे बैक में कुछ लगाना पड़ता था, लेकिन अब मैं बिना कुछ लगाए करीब करीब 1 घंटा आराम से बैठ करके मेडिटेशन आराम से कर सकता हूँ। तो ये बहुत आश्चर्यजनक चीज मेरे साथ में हुई। इससे भी ज्यादा आश्चर्यजनक चीजें, जो मैं एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहा था, जो मैं चाहता भी नहीं था कि ये शायद इसमें कुछ बेनिफिट मिले या नहीं मिले, जिनकी मैं उम्मीद छोड़ गया था, वो था एक चर्म रोग मेरे शरीर पर। इस तरीके से एक हिस्से पर बिल्कुल काला और बहुत ही ज्यादा ऐसा स्किन हो गई थी जैसे प्लास्टिक, इतनी कठोर। वो मैंने इसलिए छोड़ दी थी कि ये अब कभी ठीक नहीं होगा। बहुत मेडिसिन मैंने की, एलोपैथी भी आयुर्वेदिक भी, लेकिन उस पर कोई असर नहीं हुआ। अब मैं देखता हूं कि अचानक ही उस जगह को मैंने देखा तो वो बिल्कुल इतनी सॉफ्ट हो गई कि जैसे वहां पे कुछ था ही नहीं, और ब्लैक स्पॉट जो था वो बिल्कुल एकदम गायब हो गया। तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी आश्चर्य। ये भी मेरे बहुत पहले से 50 सालों से ये भी चल रहा था। तो इस तरीके से ये आश्चर्यजनक उपलब्धियां अपने आप होती जा रही थी, जिसकी कि मैंने कोई एक्सपेक्टेशन नहीं की थी। उसके बाद में और आश्चर्यजनक चीजें हुई। मुझे कफ रहता था, सुबह ही सुबह उठता था तो कुछ समय बाद में लगातार 8-10 छींके एकदम से एक साथ आया करती थी, और नाक से थोड़ा पानी भी निकलने लगता था। मैं बहुत परेशान था इससे, कोई एलर्जी कहता था, कोई कुछ कहता था, तो एलोपैथी का भी इलाज मैंने लिया, लेकिन उससे कोई फायदा नहीं हो पाया। इससे आश्चर्यजनक ये हुई कि 10 वीक के बाद में जब मैं इसका और दूसरा कोर्स करने लगा रिपीटेटिव, तो अब मैंने महसूस किया कि वो जो छींके हैं वो अब आनी बंद हो गई, और नाक का पानी आना भी बंद हो गया। इस तरीके से मैं ये सोचता हूँ कि कुंभक का अगर रेगुलरली और रिलीजियसली इसको किया जाए तो इसके बहुत ही अच्छे परिणाम मिलते हैं। मेरा आप लोगों से भी यही कहना है कि बिना किसी संदेह के पहले आप इसको करिए। ये एक मैजिक नहीं है। आप जितना इसको टाइम देंगे, जितना डिवोशन इसमें आप देंगे,
उतना लाभ आप इसको निश्चित रूप से मिलेगा। मैं 113 बी में ये करीब करीब 26 जनवरी से स्टार्ट किया था, तो उसमें मेरे बैच में ही काफी ओल्ड भी थे, यंग भी थे और दूसरे भी पार्टिसिपेंट्स थे। तो मैंने ऐसे ऐसे पार्टिसिपेंट्स को देखा है जिनको बेचारों को एक एक किडनी थी। कुछ लोग ऐसे थे जो पैरालाइज्ड थे, कोई भी हाथ पैर का मूवमेंट नहीं कर पा रहे थे। और मैंने अपने कोर्स में जैसे जैसे 10वें वीक तक पहुंचा तो उनमें आश्चर्यजनक चेंजेस देखे। ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा और मैं तो अब वास्तव में ये चाहूंगा कि अगर स्वामी जी मुझे दे, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपके ऑर्गेनाइजेशन की सेवा करने के लिए तैयार हूँ और अपने देश की सेवा करने के लिए तैयार हूँ। क्योंकि इससे जो हम तरह तरह के जालों में फंसते जा रहे हैं मेडिसिन के और दूसरी चीजों के, गलत चीजों के, तो उनसे छुटकारा मिल सकता है। मेरे देश के जो बच्चे हैं, नौजवान हैं और जो वृद्ध भी हैं, उन सभी को इसका लाभ मिल सकता है। और मैं आप लोगों से, जितने भी पार्टिसिपेंट यहाँ पर हैं, उनको मैं ये कहूँगा बिना किसी शक सुबह के आप इसको ज्वाइन करें, इसको एक्सेप्ट करें, इस पे थैंक यू सो मच अशोक सर फॉर टॉकिंग अबाउट योर जर्नी ऑफ अष्टांग चिकित्सा। इन फैक्ट इट इज जस्ट कमेंडेबल एंड अमेजिंग योर डेडिकेटेड एफर्ट्स एंड हाउ यू हैव बीन एबल टू कन्वे टू द पार्टिसिपेंट्स दैट एक्चुअली आप अपने बॉडी को टाइम दें, दैट इज द ओनली थिंग विच कैन ब्रिंग यू बैक टू योर नेचुरल हेल्थ। नाउ आई वुड लाइक टू इन्वाइट कविता पांडुरंग मैम, who's joining from another country. So thank you so much, Kavita ma'am, for actually making so much of an effort to join the webinar. Please put Kavita ma'am on spotlight. Kavita Pandurang ma'am. There was one Kavita ma'am, but she left just now. Okay. Okay, so I think we can continue now. So if she has left, we can continue with the program details. Yes, just give me a few seconds and I'll share my screen. Thank you so much, Anilji. Over to Anilji to share the program details. Yes, let me share my screen. Rachna ji, are you able to see my screen? Yes. Okay. Okay. So, lot of you may be waiting for the program details. काफी लोग इंतजार कर रहे होंगे प्रोग्राम के डिटेल जानने के बारे में। जल्दी से जान लेते हैं ताकि उसके बाद स्वामी जी लाइव आ सके और आपके सवालों के जवाब दे सके। First of all, this is a guided program which is conducted online by a trained Kumbhak mentors. ये एक online program है जो Zoom application के through conduct किया जाता है और ये program conduct करते हैं Kumbhak mentors जो स्वामी जी द्वारा trained होते हैं। ठीक है, ये पहली बात हुई। Program modules, जैसा कि स्वामी जी ने वीडियो में बताया है, तीन modules हैं, module 1, 2 and 3, और आप इन्हें कह सकते हैं वात module, पित्त या कफ module. Duration of each module is 21 days or 3 weeks. So total duration of the program is 63 days or 9 weeks. 9 hafte ka pura program hai, yani ki 63 din ka. Again, if you see here, duration I have written 9 plus 1. Why 1 week extra? We'll get to understand in a short while. Abhi isme aap 10 hafte dekh rahe hain, jabki maine kaha hai 9 hafte ka program hai. Ye ek hafta kyun hai? एक्स्ट्रा क्यों है वो हम थोड़ी देर में जान जाएंगे। क्लासेस, देयर विल बी टू लाइव क्लासेस एवरी वीक, आउट ऑफ व्हिच वन विल बी द लर्निंग और द मेन क्लास एंड वन विल बी द मेंटरिंग और प्रैक्टिस क्लास। हर हफ्ते दो लाइव क्लासेस होंगी जिनमें से एक क्लास होगी मेन क्लास या लर्निंग क्लास और दूसरी होगी मेंटरिंग या प्रैक्टिस क्लास।
इसका फर्क भी हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे कि मेंटरिंग और मेन क्लास में क्या फर्क है. व्हाट आर द नेक्स्ट स्टेप्स, आगे आपने क्या करना है. यू पे द प्रोग्राम फी एंड देयर इज अ स्पेशल वेबिनार प्राइसिंग फॉर पीपल हु हैव स्टेड बैक. आफ्टर दैट यू फिल द पार्टिसिपेंट ऑनबोर्डिंग फॉर्म. उसके बाद एक पार्टिसिपेंट ऑनबोर्डिंग फॉर्म भरेंगे आप, ताकि हम आपके लिए लॉग इन क्रेडेंशियल्स क्रिएट कर सकें कोर्स एक्सेस के लिए. व्हाट इज दिस कोर्स एक्सेस, ये कोर्स एक्सेस क्या है ये भी हम जानेंगे थोड़ी देर में. आफ्टर दैट यू स्टार्ट योर क्लासेस स्टार्टिंग विद मॉड्यूल वन. पहला जो मॉड्यूल है वात का मॉड्यूल है, उसके साथ आप स्टार्ट करेंगे अपना प्रोग्राम. टोटल क्लासेस अगेन मॉड्यूल वन हैज 6 क्लासेस, आउट ऑफ विच 3 आर लर्निंग एंड 3 मेंटरिंग और प्रैक्टिस क्लासेस. मॉड्यूल 2 सेम 6 क्लासेस एंड मॉड्यूल 3 6 क्लासेस. सो टोटल क्लासेस विल बी 18. And if you see in the white, it's written one plus one customization class. इसमें आप देखेंगे 18 तो learning classes हो गई और एक customization class है. ये customization क्या होगा ये भी हम थोड़ी देर में जान पाएंगे. Batch 126th is starting on 17th April, which is a Monday at 7 PM. 126वां batch जो शुरू होने वाला है वो 17 अप्रैल को होगा, जो कि एक सोमवार का दिन है, 7 बजे शाम का टाइम है. Mentor classes, ये सब डिटेल्स हम शेयर करेंगे आपके व्हाट्सएप ग्रुप में और जूम चैट के ऊपर भी. क्लास एक्सपीरियंस, ये क्लास में किस तरीके का एक्सपीरियंस रहता है. दीज आर लाइव सेशन, यू मस्ट हैव अंडरस्टूड बाय नाउ दैट दीज आर लाइव सेशन. ये लाइव सेशंस रहेंगे जिसपे मेंटर्स वॉच पार्टिसिपेंट्स. आपको कैमरा ऑन रखना होता है ताकि हमारे जो मेंटर्स हैं वो आपको ऑब्जर्व कर पाए और आपको फीडबैक दे पाए कि आप क्रिया ठीक से कर रहे हैं या नहीं. उसके अलावा रिटर्न इंस्ट्रक्शंस होंगी हिंदी और इंग्लिश दोनों में. There'll be written instructions in English and Hindi as well. Session recordings, सभी क्लासेस के रिकॉर्डिंग होती है जो आपको अवेलेबल कराई जाती है. उसके अलावा काफी एक्स्ट्रा चीजें होंगी जो प्रोग्राम के दौरान आप ले पाएंगे, सीख पाएंगे. मेंटल प्रैक्टिसेस होंगी, यूनिक डाइट पर्सपेक्टिव होगा. Mind you, this is not a diet plan. This is a diet perspective. You will get a video from Swamiji about how to use food and cook food in a way so that it supports the body and not harm it. Then there'll be simple detox processes and a lot of knowledge will be shared during the duration of the program. Now, I have written some expenses here, yearly expenses. ये मैंने कुछ सालाना कुछ ऐसे खर्चे लिखे हुए हैं जो शायद हम अपनी बीमारी को प्रॉब्लम को मैनेज करने के लिए कर रहे होंगे शायद. दीज आर ईयरली एक्सपेंसेस विच वी मे ऑलरेडी बी डूइंग. इफ यू सी डॉक्टर फी 6,000 or 12,000 एंड आई टेल यू व्हाई आई एम शेयरिंग दीज फिगर्स विद यू. मैं ये नंबर्स क्यों शेयर कर रहा हूँ ये थोड़ी देर में आप जान जाएंगे. इफ यू आर इनटू फिजियोथेरेपी 12,000 to 30,000 एवरी ईयर यू कुड बी ऑलरेडी पेइंग टू द फिजियोथेरेपिस्ट एंड मेडिसिन मे ऑलरेडी बी कॉस्टिंग यू 15,000 to 30,000. सो टोटल 33,000 to 72,000 पर ईयर यू कुड ऑलरेडी बी से मेडिसिन वी ऑलरेडी नो. इफ यू आर टू एलोपैथिक ट्रीटमेंट्स वी ऑल नो अबाउट इट. सो वी वॉन्ट टॉक अबाउट दैट मच हियर. व्हाई आई शेयर दिस इज बिकॉज जस्ट टू मैनेज द डिजीज वी आर स्पेंडिंग सो मच मनी. सो when I announce the fee, it will look so so little for you. Some people just can't believe it that it can be so so low a fee, and that too when you get live support and live classes, not just recorded sessions. And then you will be able to, you know, make a decision whether it makes sense or not. So that's the reason I shared these numbers with you. And it's also important to know who this program is not for. ये भी जानना जरूरी है कि ये प्रोग्राम किन लोगों के लिए नहीं है, ताकि ये क्लियर हो सके ये एक्चुअली है किन लोगों के लिए. This program is not for people who are looking for a magic pill and want results tomorrow only. ये क्यों बोलते हैं, बार बार क्यों बोलते हैं, क्योंकि हमें बचपन से आदत बन चुकी होती है कोई भी एक दवाई लेने की. वी हैव गॉट इनटू हैबिट ऑफ पॉपिंग अ पिल मोस्ट ऑफ द टाइम्स इट्स एलोपैथी. व्हेनेवर देयर्स अ स्लाइट कफ कोल्ड वी पॉप अ पिल, तुरंत दवाई ले लेते हैं, सिरप पी लेते हैं. ये आदत बन चुकी है. सो मेनी अ टाइम्स वी आर एक्सपेक्टिंग दिस ओनली. And some people who I talk to, because I talk to a lot of people before they enroll, कुछ ये भी कहते हैं कि कुछ दवाई दे दीजिए हमें, कुछ अपन हमसे ये नहीं होगा. ओके, सो अगर आप कोई ऐसी दवाई के लिए सोच रहे हैं तो ऐसा कुछ नहीं होगा, और ना ही आपको तुरंत
रिजल्ट मिलने वाला है, क्योंकि प्रॉब्लम जो है सालों साल में आई है तो जाएगी तुरंत नहीं, तो ये समझना बहुत जरूरी है. और एंड दिस इज नॉट फॉर दोज हु आर नॉट रेडी टू वर्क ऑन देयर बॉडी, बिकॉज यू विल बी रिक्वायरिंग इनिशियली 80 to 90 minutes एवरी डे टू वर्क ऑन योर बॉडी, टू इम्प्रूव योर बॉडी ऑर्गन्स, टू इम्प्रूव द स्ट्रेंथ ऑफ द बॉडी. तो अगर आप अपने लिए इतना टाइम नहीं निकाल पा सकेंगे तो भी ये प्रोग्राम आपके लिए नहीं है. एंड दिस इज नॉट फॉर दोज हु आर इम्पेशेंट. वी अंडरस्टैंड व्हेन यू आर इन पेन, व्हेन यू आर इन यू नो डिजीज, पेशेंस गोज डाउन, बट स्टिल वी वांटेड टू मेक इट क्लियर दैट प्लीज बी पेशेंट. एंड दिस इज नॉट फॉर दोज हु आर लुकिंग फॉर अ फ्री ट्रीटमेंट और जस्ट सम टिप्स. आई विल जस्ट स्टॉप हियर एंड जस्ट टॉक अ लिटिल बिट मोर ऑन दिस पॉइंट. उसका देयर इज अ रीजन बिहाइंड इट. मैं थोड़ा रुकना चाहूंगा यहाँ पर, इसको बताना चाहूंगा. आपने जो फेसबुक में एडवर्टीजमेंट देखा था उसमें एक फ्री वेबिनार हम एडवर्टाइज करते हैं जो आप ऑलरेडी अभी ये अटेंड कर रहे हैं. यू आर ऑलरेडी अटेंडिंग द फ्री वेबिनार दैट वी एडवर्टाइज ऑन द फेसबुक. नाउ मेनी पीपल मिसअंडरस्टैंड फॉर द ट्रीटमेंट टू बी फ्री. काफी लोग ये मिसअंडरस्टैंड कर लेते हैं कि ट्रीटमेंट ही फ्री है, और वो हमसे लड़ते हैं कि आपने लिखा फ्री है. वेबिनार फ्री है क्योंकि एक इंट्रोडक्शन है, दिस इज समथिंग न्यू टू द वर्ल्ड, सो वी कैन नॉट चार्ज फॉर इट. सो जस्ट टू एक्सप्लेन अ लिटिल बिट अबाउट इट थ्रू स्वामीजी'स वीडियो एंड लेटर ऑन थ्रू क्वेश्चन आंसर सेशन, दिस वेबिनार इज फ्री, द ट्रीटमेंट इज नॉट फ्री. सो जस्ट वी वॉन्ट टू मेक इट वेरी क्लियर. आप मुझसे प्लीज बाद में मत झगड़िएगा, ठीक है? तो और ये ना ही उन लोगों के लिए जो सिर्फ टिप्स लेने आए हैं. जैसे कुछ लोगों ने चैट में भी लिखा है कि आप इस प्रॉब्लम के लिए बताइए, इस प्रॉब्लम के लिए थोड़ा बताइए. सी, एनी होलिस्टिक वे ऑफ ट्रीटमेंट डज नॉट वर्क इन लाइक दिस. इफ यू रिमेंबर इन द वीडियो स्वामी जी टॉक्स अबाउट टू नॉट ट्रीट अ प्रॉब्लम एज अ लोकलाइज्ड प्रॉब्लम. उसकी जड़ कहाँ है वो वहां तक पहुंचना जरूरी है. इसलिए अगर आप पूछेंगे कुछ सर्वाइकल के लिए बताइए, कुछ वैसा नहीं है. ये सारी क्रियाएं कॉम्बिनेशन लॉक की तरह काम करती है, और वो हमने समझना है, वो आपने समझना है. ये टिप्स से नहीं चलती है ट्रीटमेंट, ये इसका रूट कॉज पे जाना जरूरी होता है. कोई प्रॉब्लम अगर नी के ऊपर दिखाई दे रही है आपको, उसकी जड़ कहाँ है वहां जाना जरूरी है. नी पे एक सिर्फ आपको पेन महसूस हुआ है, बस किस कारण से हुआ है वहां जाना जरूरी है. इसलिए ये टिप्स आप अगर एक्सपेक्ट कर रहे थे इस वेबिनार से, तो ट्रीटमेंट ये प्रोग्राम शायद आपके लिए नहीं है. नाउ ये सब हो गया किन लोगों के नहीं है. अब आपको मिलता क्या है? फर्स्ट पॉइंट, प्राण शक्ति डायग्नोसिस फॉर रूट कॉज डिटर्मिनेशन. दिस अलोन कुड बी वर्थ द होल फी ऑफ द प्रोग्राम, बिकॉज नॉट मेनी थेरेपीज आर देयर, नॉट मेनी ट्रीटमेंट्स आर देयर which are able to find the root cause. जड़ पता लगा पाने की क्षमता हर एक प्रोग्राम में, हर एक एक्सपर्ट में नहीं होती है. If there are some experts here, please don't mind it, but that's the truth. So, प्राण शक्ति डायग्नोसिस से क्या पता लगता है? I'll just stop for some time. थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूंगा. ये होता क्या है? फर्स्ट ऑफ ऑल, दिस इज अ नॉन मेडिकल डायग्नोसिस. सेकंड, दिस इज एन ऑनलाइन डायग्नोसिस. अब दोनों ही चीज आपको थोड़ी विचित्र सी लगेंगी. दीज थिंग्स में sound a bit different, strange to you. Online and that too a non-medical diagnosis. Isme hota kya? Let me try to explain. You'll get a form in which you'll be asked to do some experiments on your breath and on your emotions, and you have to note those in the form. Second, you'll be writing about your problem in great detail. And third, you'll be uploading your selfie photograph, shoulder and above, in which the face should be clearly visible. But there has to be no specs on the eyes. Chashma nahi hona chahiye. And in case of ladies, no makeup also. Jab ye teen cheeze Swami ji ke paas jati hain, to wo pata laga paate hain ki 84 forces. If you remember in the video, Swami ji talked about the 84 forces. 84 forces ki baat karte hain Swami ji. To aapke body mein kaun si force weak ho gayi hai, jiski wajah se aap is dikkat mein aa gaye hain, wo is pran shakti diagnosis Swami ji pata laga paate hain. ओके, ये थोड़ा ज्यादा बताना जरूरी था ताकि थोड़ा थोड़ा सा क्लियर हो सके. अगर नहीं क्लियर है तो वेबिनार के बाद आप पूछ सकते हैं. सेकंड, वीकली वन मेन क्लास ऑफ 60 to 90 minutes. व्हाई 60 to 90? 60 इज द एक्चुअल ड्यूरेशन ऑफ द क्लास. देन वी टेक अप क्वेश्चन. 30 मिनट जो है आपके सवाल जवाब डाउट्स क्लियर करने में लग जाते हैं, इसलिए 60 to 90 minutes बोलते हैं. वीकली वन प्रैक्टिस क्लास 60 to 90 minutes अगेन. Then online course access for 6 months. ये online course access क्या है? What is this online course access? Like I told you before,
All the classes are recorded and uploaded to the course dashboard. You'll get a login ID and password. And as soon as you log in, you'll find all the recordings. And this access will remain for 6 months after the program is over. After the 10 weeks when your program gets over, after that, we count 6 months. So that is enough time to learn all the क्रियाएं याद कर लेते हैं. इनफैक्ट अगर दो तीन महीने भी रेगुलर करते हैं तो वह याद हो जाती है. बट स्टिल वी गिव 6 months. वीडियोस ऑफ ऑल क्रियाज डन इन द क्लास. हाउ दिस इज डिफरेंट फ्रॉम द क्लास रिकॉर्डिंग. इन द क्लास रिकॉर्डिंग इज ऑफ द होल ड्यूरेशन 90 minutes. बट हियर वीडियोस ऑफ सेपरेट क्रियाज आर गिवन विच मे टेक 2 minutes टू अंडरस्टैंड टू वॉच विच मे टेक 10 minutes. सम क्रिया मे टेक 20 minutes. सो यू डोंट हैव टू गो थ्रू द होल रिकॉर्डिंग ऑफ 90 minutes. जस्ट वॉच दैट पर्टिकुलर वीडियो ऑफ दैट क्रिया. And that's it. Then written instruction in English and Hindi. ये मैं बता चुका हूँ. Written instruction, लिखित निर्देश भी आपको मिलते हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में. ये आप डाउनलोड करके प्रिंटआउट भी ले सकते हैं. And follow these instructions on a daily basis when you are doing your क्रियाज. और ये क्रियाएं जब आप डेली बेस पे आप कर रहे होंगे आप इंस्ट्रक्शन से फॉलो कर सकते हैं. Private WhatsApp group to ask doubts and questions. This is very important. This is where most of your communication will be happening. ये WhatsApp group, जैसे ही आप enroll करते हैं, आप एक class WhatsApp group में आपको add किया जाता है. जैसे कि मैंने बताया, 2 दिन classes में live होंगे, बाकी 5 दिन आप अकेले खुद practice कर रहे होंगे, और उस समय अगर कोई आपके मन में doubt आता है, कोई सवाल आता है, तो ये class WhatsApp group जो है, जिसके बारे में अभी मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पर आपने उसमें पूछना है. हमारे एक्सपर्ट्स जो इंस्ट्रक्टर्स होते हैं वो इसी ग्रुप में ऐड होते हैं, तो वो आपकी बातों का सवालों का जवाब देंगे, वो आपको गाइड करेंगे स्टेप बाय स्टेप. और ये 6 days अ वीक होता है, संडे ऑफ होता है. तो ये सपोर्ट ग्रुप है ताकि आपको कोई ऐसी चीज ना रहे जिसमें थोड़ी भी शंका हो या थोड़ा सा भी डाउट हो. 8 point, इंडिविजुअल पार्टिसिपेंट प्रोग्रेस ट्रैकिंग एंड फीडबैक. हमारी तरफ से कॉल जाती है, अनीता जी है हमारी टीम में, वो कॉल करती है, वो जानने के लिए कैसे प्रोग्रेस कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं तो क्यों नहीं कर रहे हैं, उसका हम पता लगाने की कोशिश करते हैं. और ये एक फीडबैक भी लिया जाता है, रिटर्न में भी लिया जाता है, ताकि वो हम रिकॉर्ड कर सके. 9th point एंड द सेकंड लास्ट पॉइंट इज थेरेपी कस्टमाइजेशन फॉर ईच पार्टिसिपेंट इन द 10th week. ये बहुत इंपॉर्टेंट है. तो अगर आपने अभी ध्यान नहीं दिया, प्लीज पे स्पेशल अटेंशन टू दिस. इफ यू रिमेंबर द 1st point वी टॉक्ड अबाउट प्राण शक्ति डायग्नोसिस फॉर रूट कॉज डिटर्मिनेशन. Now, based on this, the participants' kriyas will be fine-tuned and customized as per the diagnosis. Therapy ko customize kiya jata hai, fine-tune kiya jata hai 10th hafte mein. Ab ek sawal uthta hai, 10th hafte mein kyun? Why in the 10th week, not in the 1st week? Okay? The body is prepared to receive this customization. If you customize initially only, you won't be able to do. What exactly happens in these 9 weeks? 9 हफ्ते में होता क्या है? 3 काफी चीजें होती हैं, but 3 main चीजें होती हैं. पहला, वात पित्त और कफ बैलेंस किया जाता है बॉडी का. The वात पित्त and कफ of the body is balanced. That's number one. Second, स्वामी जी ने जो वीडियो में भी बताया है, there are 3 basic alignments of the body: inner thighs, navel, and the chest. वो बैलेंस की जाती है because a lot of problems occur because of this misalignment. तीसरी चीज जो की जाती है, the third important thing that is done in these 9 weeks is you are taught controlled exhalation. आपको controlled exhalation सिखाया जाता है. इसी वजह से अगर आप कपालभाति करते हैं, आपको 5-6 महीने के लिए मना किया जाता है, because in कपालभाति that is forced exhalation. कपालभाति में forced exhalation होती है, बड़ी जोर से आप सांस छोड़ते हैं, और यहाँ पर क्या सिखाया जा रहा है? Controlled exhalation, right? So this every participant's क्रियाज एंड द थेरेपी विल बी कस्टमाइज्ड इन द 10th week. दिस वाज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. 10th एंड द लास्ट पॉइंट इज एक्सटेंडेड सपोर्ट फॉर 30 days आफ्टर द प्रोग्राम इज ओवर. व्हाई 30 days एक्स्ट्रा? मेनी अ टाइम्स सम पीपल आर नॉट एबल टू अटेंड, मे बी ड्यू टू द इलनेस और मे बी सम अदर रीजन. सो यू डोंट हैव टू वरी अबाउट इट. इवन इफ यू मिस एनी क्लासेस, फर्स्ट ऑफ ऑल देयर बी रिकॉर्डिंग्स, देयर बी द व्हाट्सएप ग्रुप जहां पे आपको सपोर्ट मिलेगा, एंड यू गेट another 30 days to ask your doubts and questions. So don't have to worry about, chinta nahi karni hai aapne, complete support hai. That is what I want to say. All the points are listed here. Now the program fee, which most of you must be waiting for. Ye sabse interesting part hota hai. Lot of people just wait for this part ki dekhte hain kya fee announce hoti hai. This is the 14,500 fee for the complete whatever the all the 10 points that I talked about.
But as I promised, there's a special webinar pricing for people who are just who stayed back, are here present. What is that special webinar pricing? Just 6,500 for the complete therapy of 9 weeks. This includes the 18 classes, one customization class, the diagnosis, the support, 30 extra support, the class recording access for 6 months. Everything included in this. This has been made so affordable by Swamiji that most of the people will be able to take advantage of this. Okay. Now, how to enroll? First step is to pay the program fee. Then you post the payment receipt in the WhatsApp group. Neha from our team, she'll be confirming it and sending you further instructions on your personal chat. Step three is to fill the participant onboarding form. And step four is to join the class WhatsApp group where you'll get support, which I just talked about. And step five is you just start attending classes to learn Ashtang Chikitsa, a very simple five-step process. Okay. Payment details, we already shared in the group as well as in chat here. And I'll just like to stop here for some time and talk about our super team, which will be at your service. This is a super, this title has been given to us by our participants. We haven't put it ourselves because when you get the kind of support during the program, you may also start calling us a super team. We have Rachna Shrival Bothra. She is the program director and the host of this webinar that you are watching right now. Shalini Bhagwat, she is the class manager. She takes care of the batches, shifting, you know, and which instructor will take which class. So she manages all that. Ashwini Kumar, he is the manager IT. Then we have a lot of mentors like Ranjana Swain, R.D. Guptaji, Soni, Aruna, Neena, Suruchi, Arundhati, Meera, Sushma. Why do we need so many mentors? Because we understand this is an online program and things are a little difficult for some people, not for all, and a little different also. So we want to pay attention to each and every participant and their questions and answer their doubts also. So that's why we've created a very special team of enough mentors to take care of all the participants. Then we have Neha Upadhyay. She's the enrollment HR. So she'll be the person who'll be sending you the payment link. She'll be confirming your payment receipts and, then adding you to the WhatsApp class group. Anil Chauhan, that's me. I'm the WhatsApp admin. I'll be answering your question in the WhatsApp group. Here, due to shortage of time, Swamiji may not be able to take up all the questions. So please do not worry about it. Please don't get angry. Please don't get sad. Okay. Many people, due to shortage of time, their question is not taken up. So they just, they get angry and they leave the group. So please do not do that. Any question that is not left unanswered here live will be answered in the WhatsApp group. I won't sleep till the time I answer all the questions tonight, okay, and tomorrow also. Then Himanshu Reddy, he is the technical person. He takes care of all the video upload, the written instructions. So if anything is, not working inside your course dashboard, so Himanshu will be helping you out. Then we have Anita Ji. She is the personal support executive. She'll be calling each and every participants one by one. Every day she calls about 20 to 50 participants to know, to find out. If how their program is going on, if they're facing any kind of difficulty, and so on and so forth. So with this, I come to the end of my part and I hand over the presentation back to Rachna Ji. Namaskar. Thank you so much, Anil Ji, for sharing the program details. Now we will be coming to the best part of the webinar, that is taking up the questions which Swamiji himself will be answering for the participants. So welcome Swamiji, and I'll just put him on spotlight and we'll take up the questions. Anilji, can you please put him on spotlight? Anji, let's start the question. Yes. Can we have Swamiji on spotlight, please? I'm on the spotlight. He's on spotlight. Okay. Okay, so we'll just take up the questions one by one. Lavina ma'am says, can we help in fibromyalgia?
Fibromyalgia, first of all, whenever you say such words, you need to understand it in your own sense, own ways, own language. So myalgia is a myo, it comes from myo, which is muscle, issue of muscles. Either the muscle is getting hard, right? It is becoming fibrous, hard fibrous. हार्ड फाइबर हो रहा है. सो हाउ टू अंडरस्टैंड फाइब्रोमाइलजिया, कैसे समझें इसको? यू यू प्लक अ फ्रेश स्टेम ऑफ अ ट्री, एक पेड़ से एक टहनी का तोड़ दीजिए एंड लेट इट ड्राई. यू सी द मोर इट लूजेस मॉइस्चर और वॉटर, द मोर इट बिकम स्टिफ, वो सूखता जाता है और हार्ड होता जाता. तो यही चीज आपके मसल के साथ में हो रही है, उसका पानी सूख रहा. इसको दूसरे तरीके से कहते हैं, शरीर की पानी रोकने की क्षमता जो कम हो रही है. इसी को और तरीके से कह सकते हैं कि शरीर में गंदगी ज्यादा है, जिसको कि सफाई करने के चक्कर में पानी फ्लश आउट हो जाता. इसी को दूसरे तरीके से कह सकते हैं, ऐसी कंडीशन बॉडी के अंदर है जहां पे कि वॉटर का इस्तेमाल मेटाबॉलिज्म में नहीं हो पा रहा, तो मेटाबॉलिज्म वीक है. तो ऐसी कौन सी डिजीज है जिसमें मेटाबॉलिज्म वीक हो जाता है? डायबिटीज, थायराइड, इवन योर हार्ट डिजीज, ब्लड प्रेशर इश्यू, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, इस तरीके की चीजों में मेटाबॉलिज्म वीक हो जाता है और उसकी वजह से फाइब्रोमाइलजिया हो सकता है. तो क्या हम कनेक्ट कर सकते हैं फाइब्रोमाइलजिया का इलाज क्या? व्हाट इज द ट्रीटमेंट फॉर फाइब्रोमाइलजिया? देयर इज नो ट्रीटमेंट फॉर फाइब्रोमाइलजिया, ठीक है ना? ट्रीटमेंट कोई भी इसका नहीं है, क्योंकि द कॉजिंग थिंग, जिस वजह से ये फाइब्रोमाइलजिया हो रहा है, उसका कोई ट्रीटमेंट नहीं. So I'll connect it with just one thing. There are many things I can connect it with. Fibromyalgia को मैं बहुत सारी चीजों के साथ में कनेक्ट कर सकता हूँ, मगर आपको भी समझ में आ जाए. You are trained into a particular kind of an understanding. आपको आप गूगल में देखते हो, आपका डॉक्टर बोलता है, जहां भी देखते हो वो एक ही चीजें बोल रहा है. तो आपको समझ क्या है, आपको लगता है कि वैसे ही होता है. एक्चुअली दैट इज नॉट ट्रू, मगर आपको लगता है. सो आई ट्राई टू मेक यू अंडरस्टैंड फ्रॉम दैट परस्पेक्टिव ओनली. Now, the human system, all the humanity, the metabolic factor of humanity is becoming weak. ये आपको disease, increase of chronic disease से आप correlate कर सकते हो कि diabetes increasing, thyroid increasing, heart disease, blood pressure increasing, ये episodes increase हो रहे हैं. So, metabolic factor weak हो रहा है इंसान का. Now, why it, the metabolism is getting weak? और मेटाबॉलिज्म को अच्छा करने का की कोई दवाई होती है क्या? नहीं, कोई भी दवाई नहीं होती. सो देयर इज नो ट्रीटमेंट फॉर सच डिजीज. यू कैन, देयर इज एन आइडिया दैट यू कीप ऑन मैनेजिंग इट. आप उसको शुगर लेवल बना के रखिए, थायरॉक्सिन आप अंदर डालते जाइए, या इस तरीके की आप ब्लड प्रेशर को मेंटेन करके रखें. अगर आप ब्लड प्रेशर को मेंटेन कर रहे हैं, डू यू नो हाउ यू आर मेंटेनिंग इट? बाय फ्लशिंग आउट वॉटर फ्रॉम द ब्लड. आप लोसाकार, तोसा, रिपेस, कोएंस, लोसार्टन पोटेशियम, टेलमा, टेलिम्यूसार्टन पोटेशियम, ऐसी चीजें अगर खा रहे हैं, हाइड्रोक्लोरोथायसाइड, तो क्या होता है, आपके ब्लड में से वो पानी निकाल देता. अगर आप शरीर में पानी निकालते जाएंगे तो ऑब्वियसली फाइब्रोमाइलजिया हो जाएगा. तो यू आर क्रिएटिंग इट. एक तो मेटाबोलिज्म पहले ही वीक है, रीजनरेशन नहीं हो रहा, और ऊपर से फ्लश आउट कर दो. यू कैन ऑल्सो डू दिस एक्सपेरिमेंट, जस्ट ट्राई टू टेक सम एंटीबायोटिक फॉर फ्यू डेज एंड यू सी The metabolic factor actually goes down. आपके body में dehydration होता, constipation हो जाएगा आपको. So any kind of chemical that you put in your body creates a risk in the body wants to throw it out, उसको फेंकना चाहता है. पानी का इस्तेमाल करके आपके शरीर में इस्तेमाल करने के लायक पानी कम हो जाता है, राइट? तो आप कभी भी दवाई खाएंगे तो आप अभी ये वॉटर बैलेंस्ड बॉडी का वो ये खराब कर रहे हैं. एक और चीज होती है कि जब आप दवाई खाते हैं तो आपका हार्मोन रिलीज फैक्टर बॉडी का, जिसकी वजह से मेटाबॉलिज्म होता है, वो वीक हो जाता है. फॉर एग्जांपल, इफ यू पुट फूड कार्बोहाइड्रेट इन योर बॉडी, देयर विल बी एन इंसुलिन रिलीज. इंसुलिन रिलीज करेगा आपका शरीर, ठीक है ना? लेकिन आप कोई केमिकल अगर डालते जाए बचपन से, जैसे एक छोटे बच्चे को हम इम्यूनाइज करने के लिए कितने सारे दवाइयां डालते हैं,
ये डालते जाएं तो ये रिलीज फैक्टर जो है, हार्मोन शरीर में निकलने का फैक्टर जो है, ये वीक हो जाता। तो आपको अगर बॉडी में मेटाबॉलिज्म चाहिए, थायरोक्सिन बनना चाहिए, थायरोक्सिन नहीं बन रहा तो थायराइड हो गया। तो आपने क्या किया, बचपन से कुछ ना कुछ उल जुलूल चीज शरीर के अंदर डाली और ये जो शरीर का रिस्पॉन्स, बॉडी का रिस्पॉन्स मैकेनिज्म है, वीक हो गया। इसका एक रिजल्ट है कि आपका मेटाबॉलिज्म ठीक से नहीं हो पाएगा, यानी शरीर में कोई भी रीजनरेशन या इस तरीके की चीज जो शरीर बनता है, टिश्यूज बनते हैं, वो खराब हो जाएगा, वो सिस्टम खराब हो जाएगा, रीजनरेशन नहीं हो पाएगा। ऑब्वियसली मसल फाइबर्स का रीजनरेशन नहीं हो पाएगा ठीक से, सबसे ज्यादा फास्ट रीजनरेशन मसल फाइबर को जरूरी होता है, वो नहीं हो पाएगा। पानी आपके शरीर में है नहीं, पानी की अवेलेबिलिटी ठीक से नहीं है, ऊपर से फ्लो नहीं होगा क्योंकि हार्मोन रिलीज ठीक नहीं है, तो बॉडी में कोई भी वाटर का फ्लो ठीक नहीं रहेगा, तो ये फाइब्रोमाइल्जिया हो जाएगा। अब इसका ट्रीटमेंट क्या होना चाहिए, आपको मैंने सारी रीजन अगर बता दिया है तो ट्रीटमेंट तो आपको मालूम चल जाना चाहिए। मेटाबॉलिज्म ठीक कर दीजिए तो भी फाइब्रोमाइल्जिया ठीक हो जाएगा, ठीक है। वाटर का होल्डिंग कैपेसिटी अगर आप ठीक कर दें शरीर की, तो भी फाइब्रोमाइल्जिया ठीक हो जाएगा, ठीक है ना। अगर फ्लो फैक्टर बॉडी में ठीक कर दें तो भी फाइब्रोमाइल्जिया ठीक हो जाएगा। और ये तीनों चीजें कैसे करेंगे, तो मैं आपको इसका एग्जाम्पल बता देता हूं, है ना। अगर आपके शरीर में कोई चीज अटक रही है या आपके किचन के सिंक में कोई चीज अटकती है, तो क्या करते हैं खोलने के लिए, कोई प्रेशर अप्लाई करते हैं, वो प्रेशर अप्लाई करो जैसे ही वो खुल जाएगा। तो आपके शरीर में कोई फ्लो ठीक से नहीं हो रहा, अंदरूनी प्रेशर डालेंगे तो फ्लो ठीक हो जाएगा, इसी को कुंभक कहते हैं। एक रीजन बता दिया, हार्मोन रिलीज, आपके बॉडी में से हार्मोन रिलीज कैसे होता है, या फिर कोई भी चीज इंटरनल फंक्शनिंग कैसे होती है। तो आपने देखा होगा कि जब आप छींक मारते हैं, क्योंकि आपके बॉडी एक रिस्पॉन्स करने की कोशिश, बॉडी के रिस्पॉन्स के बारे में बात करो, छींक मारते हैं तो सबसे पहले क्या होता है, आपकी सांस रुकती है। आप उल्टी करते हैं तो क्या होता है, आपकी सांस रुकती है। अगर कॉन्स्टिपेशन में आप अगर बाउल को थोड़ा वहां को क्लीन करना चाहें, नहीं हो रहा तो थोड़ा प्रेशर अप्लाई करते हैं तभी जाके वो क्लीन होता। इस तरीके से अंदर बॉडी का कोई भी हार्मोन फ्लो या बॉडी के अंदर कोई भी रिस्पॉन्स मैकेनिज्म जो है, उसका स्ट्रेंथ जिसे हम कहेंगे, वो कहेंगे आपकी सांस रोकने की कैपेसिटी। इसको दूसरे तरीके से भी आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। आप खड़े हो जाइए, किसी को आप धक्का मारने को बोलिए अपने, या तो आप धक्के को से अपने आप को बचाने, बैलेंस करने की कोशिश करें, नहीं गिरने की कोशिश करेंगे तो कैसे करेंगे, विल होल्ड योर ब्रेथ एंड होल्ड योर पोजिशन, आप सांस रोक के अपनी स्थिति को बरकरार रखेंगे। तो बॉडी का रिस्पॉन्स है ये, सांस रोक के किसी बाहर की चीज को हैंडल करना है, बॉडी का रिस्पॉन्स हमेशा सांस रोक के ही बॉडी करती है। और अगर वो आपका बॉडी का रिस्पॉन्स बढ़ाना चाहते हैं तो आपको सांस रोकने की कैपेसिटी बढ़ानी, या इसको दो तरीके से बोले, आप मेटाबॉलिज्म रिस्पॉन्स या इम्यूनिटी रिस्पॉन्स अपनी बॉडी का बढ़ाना चाहते हैं तो आप कुंभक से ही कर सकते हैं, और कोई चारा नहीं। तीसरी बात पे आ जाता हूं, जिसे हम प्योरली फंक्शनल कैपेसिटी ऑफ बॉडी कहेंगे, बॉडी की शारीरिक क्षमता जो मसल के जरिए होती है, न्यूरो मस्कुलो स्केलेटल सिस्टम से आप कितना रिस्पॉन्स कर सकते हो वो होता है। तो एज अ सिम्टम फाइब्रोमाइल्जिया में आपकी काम करने की क्षमता कमजोर हो जाती है, यानी हाथ पांव हिलाना या उस अंग से या उस बॉडी के उस पार्ट से काम लेना। तो अगर आप बॉडी के पार्ट से काम लेना चाहते हैं तो कैसे लेते हैं, जरा इसको भी देख लेते हैं। अगर आप उंगलियां फंसा लें अपनी, ये एक्सपेरिमेंट मैं बताता रहता हूं, आप करके देख सकते हैं, अगर आप उंगलियां फंसा लें खींचने की कोशिश करें तो कितना आप खींच पाएंगे डिपेंड करता है कितनी आप सांस रोक पाएंगे। आप पुश करने की कोशिश करें, देखेंगे जितनी सांस रोक पाएंगे उतना पुश कर पाएंगे। तो मसल की फंक्शनल कैपेसिटी होती है, फाइब्रोमाइल्जिया मतलब मसल वो काम नहीं कर पा रहे ठीक से। तो मसल की फंक्शनल कैपेसिटी का मतलब क्या होता है, आपकी सांस रोकने की क्षमता, दोबारा से उस बॉडी का को काम लेते हुए सांस रोकने की क्षमता, ये मसल की फंक्शनल कैपेसिटी होती है, वो बढ़ा दीजिए फाइब्रोमाइल्जिया ठीक हो जाए। तो आपको प्रैक्टिकल तरीके से मैंने बता दिया कि इसको कैसे ठीक कर सकते हैं, मगर ये पूरा नहीं है अभी, आई जस्ट ट्राइड टू मेक यू अंडरस्टैंड, समझाने की कोशिश की है। आपके शरीर में कोई भी एक ऑर्गन दूसरे ऑर्गन के बगैर काम नहीं करता, लिवर हार्ट के बगैर काम नहीं करता, हार्ट किडनी के बगैर में काम नहीं करता, किडनी जो लंग्स के बगैर में काम करती है, लंग्स नर्वस सिस्टम के बगैर काम नहीं, नर्वस सिस्टम मसल के बगैर काम नहीं करता, मस्कुलर सिस्टम आपका स्केलेटल सिस्टम के बगैर काम नहीं करता, सब एक दूसरे के साथ में जुड़े हुए हैं। तो हम क्या करते हैं, हम आपका कोर इश्यू पता करने की कोशिश करते हैं, कहां से ये फाइब्रोमाइल्जिया की शुरुआत हुई, कहां से मेटाबॉलिज्म वीक हो गया, और उसके बाद में कस्टमाइज करते हैं। एक होलिस्टिक अप्रोच होता है कि आपके सारे अंगों को, सारे ऑर्गन्स को भी ट्रीट किया जाए, मतलब उसकी कैपेसिटी बढ़ाई जाए, साथ साथ में आपका कोर इश्यू जो है वो हम
ज्यादा एड्रेस करें, इसीलिए कस्टमाइजेशन हम इसको करते हैं। तो एक होलिस्टिक अप्रोच है कि केवल आप मसल बढ़ा दें तो काम नहीं चलेगा, आपकी हड्डियों की स्ट्रेंथ भी बढ़नी चाहिए, आपकी नर्वस सिस्टम की स्ट्रेंथ भी बढ़नी चाहिए, तब जाके ये तीनों मिलकर काम करते हैं। वो तीनों जो है वो आपके ऑर्गन की क्षमता के हिसाब से काम करते हैं। तो ये सब एक बहुत सुंदर इंटीग्रेटेड मैकेनिज्म है और उसको उसी तरीके से एक होलिस्टिक अप्रोच होना चाहिए ट्रीट करने का, वही अष्टांग चिकित्सा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चारू मैम टॉक्स अबाउट प्लांटर फैसाइटिस एट 50, कैन इट बी क्योर्ड कंप्लीटली? कैन समथिंग बी क्योर्ड कंप्लीटली? यस, योर बॉडी कीप्स ऑन क्योरिंग ना। ये प्रॉब्लम तो आपको आज से ज्यादा दिखाई दे रही है ना, क्या ये 100 साल पहले इतनी प्रॉब्लम थी? तो शरीर आपका किसी भी बीमारी से हैंडल करने के लिए तैयार है, इक्विप्ड है ना। आप अगर देखें तो लाखों सालों से मानव प्रजाति को कोई बीमारी नहीं होती थी, पिछले 100 साल के अंदर आप ज्यादा देख रहे हैं कि शरीर को बहुत बीमारी हो रही, वरना क्या हम ह्यूमन स्पीशीज तो लाखों सालों से, तो हमने तो ऐसा नहीं देखा कि ह्यूमन को डायबिटीज होता। आपने सुना कभी कि जानवरों को डायबिटीज होता? आपके शायद कुत्तों में हो सकता है, जो पालतू कर लिया आपने, जो पालतू जानवर उनमें प्रॉब्लम हो सकती है, मगर जंगल में तो नहीं होता। किसी जानवर को हार्ट डिजीज नहीं होता, हार्ट अटैक नहीं होता, कोई फिजिकली क्रिपल नहीं होता। क्रिपल अगर हो गया किसी एक्सीडेंट की वजह से, तो वो एक्सीडेंट की वजह से हुआ, वो अपने आप नहीं हो रहा है ना। किसी लड़ाई में हो गया, किसी के साथ लड़के हो गया, किसी ने मार दिया उसको। तो अभी भी देखें तो हालांकि हमने जंगल और जानवर तो मार दिया, 80% एनिमल्स एंड प्लांट्स तो हमने एक्सटिंक्ट कर दिए पृथ्वी से। ये ह्यूमन बीइंग की इतनी बड़ी लालच है, और खास करके वेस्टर्न हेमिस्फेयर पाश्चात्य लोगों की लालच ने इस पूरी पृथ्वी को बर्बाद कर दिया। पर वो ये नहीं समझ रहे कि जब आप दूसरे को बर्बाद करेंगे सबसे पहले अपना गड्ढा खोदेंगे, है ना। तो अब ह्यूमंस की हालत ऐसी हो गई, तो आपको समझना पड़ेगा क्या जो भी शब्द आप बोल रहे हैं प्लांटर फैसाइटिस, ये किसी ने नाम रख दिया, तो वो नाम रखने के कारण क्या वो बीमारी ठीक नहीं होगी, या वो बीमारी क्या है आपको एक्चुअली मालूम ही है? तो पहले आप ये समझिए, आखिरकार आपको ये बोल दिया जाता है कि ये ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, आखिरकार अगर वो ठीक नहीं होगा तो वो कह देंगे कि ये तो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, ये तो ठीक नहीं होता। तो आपके बॉडी के रिस्पॉन्स, आपके बॉडी को ये मालूम ही है इसको ठीक कैसे करना है। क्या ऑटो इम्यून डिसऑर्डर ठीक हो सकता? 100% ठीक हो सकता, ठीक है ना। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर ठीक हो सकता कि 100% ठीक हो सकता? ये इंफ्लेमेटरी एक डिसऑर्डर है, ये बॉडी का रिस्पॉन्स है। प्लांटर फैसाइटिस में हमेशा एक थिक, एक मोटी सी टिश्यू बन जाती है, वो एक्चुअली आपको बचा रहा है। आपका शरीर किसी एक जगह पे एक मोटी थिक टिश्यू बन गई तो एक्चुअली वहां पे बहुत ज्यादा इंफ्लेमेशन है, उससे बचाने के लिए आपका शरीर ये काम कर रहा है, ठीक है ना। तो अब सपोज करो कि पांव के नीचे एक थिक टिश्यू बन गई है, तो वो किसलिए बन गई? क्योंकि वो उसने वो आपको बचाने का काम कर रहा है। मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं कि ये आपको देखने को मिलेगा कि हम हमेशा उल्टा सोचते हैं, इस वजह से ऐसी सिंपल सिंपल प्रॉब्लम ठीक नहीं हो पाती। एक कथक डांसर थी, और मालूम है कथक डांसर को हमेशा पांव जो है जमीन पर मारना होता है। उसके पांव में कॉर्न्स आ गए, दोनों पांव में कॉर्न आ गए। अब सोचो कॉर्न आ गए तो जमीन को टच करना भी उसके लिए प्रॉब्लम है। तो डॉक्टर को बोला, उसने दिखाया, डॉक्टर ने कहा कि ये तो भाई आपको डांस करना बंद करना पड़ेगा। और वो गुरु के पास गई अपने, जिसको कथक सीखती थी उनके गुरु, तो उन्होंने कहा कि आपको हम जो है डांस का प्रैक्टिस जो है वो कम से कम 4.5-5 घंटे आपको दिन में करना पड़ेगा। उल्टा, दोनों उल्टी बात है। डॉक्टर ने कहा कि बिल्कुल कथक खत्म, और उनके गुरु कहते हैं कि आप अपना प्रैक्टिस पीरियड कम से कम 4-5 घंटे बढ़ा दीजिए। उस लेडी को कथक बहुत पसंद था, और उसने अपने गुरु की बात मानी, क्योंकि कहते कि हो सकता है वो गलत बोल रहे हो, मगर हो सकता है ठीक भी हो जाए, चांस लेने में क्या जाए। मैं डॉक्टर के पास जाएंगे तो लाइफ खत्म है,
तो उसने गुरु की बात मानी और गुरु ने उसको बोला कि मैं शेड्यूल बना देता हूं, यू हैव टू प्रैक्टिस दिस मच। 6 महीने के बाद में उसके पांव के सारे कॉर्न ठीक हो गए। और ऐसे कई केसेस मैं बता सकता हूं जहां पे केवल आप शरीर का प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म जो होता है उसको आप ठीक कर दें तो शरीर हैंडल कर लेता है ऐसी चीजों को। मगर अगर आप उसको एक एक आइडिया से ट्रीट करने की कोशिश कर तो ठीक नहीं होगा, वो कभी भी ठीक नहीं होगा। दिस इज व्हाट इज हैपनिंग विद एलोपैथी। एलोपैथी पहले तो आपने आपको साइंस बोलने की कोशिश करता है, विच इज नॉट साइंस, क्योंकि उसमें नहीं है किसी चीज का। तो पहले आप साइंस को हटाओ इन सब चीजों से। दूसरी चीज है सर्जरी इज नॉट पार्ट ऑफ एलोपैथी। सर्जरी एलोपैथी का पार्ट नहीं है, सर्जरी इज डिफरेंट। सर्जरी भारतीय ट्रीटमेंट का हिस्सा है, शुश्रुत ने इसे इसको दिया था। तो सर्जरी इज डिफरेंट फ्रॉम एलोपैथिक ट्रीटमेंट, तो उसे आप हटाइए। दूसरा केमिकल ट्रीटमेंट इज नॉट द ओनली ट्रीटमेंट, ये भी आपको समझना पड़ेगा। केमिकल ट्रीटमेंट इज क्रिएटिंग डिजीज नॉट करेक्टिंग डिजीज। आप उसे मैनेजमेंट के लिए थोड़े टाइम के लिए कभी ले सकते हो, दैट इज ओके, बट लॉन्ग टर्म में लो नहीं। तो ये प्रोटेक्टिव टिश्यू जो बॉडी बना लेता है ये एक तरीके से प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स है। आप रिस्क क्रिएट कर रहे हो तो वो रिस्पॉन्स कर रहे हो। आपका इम्यून सिस्टम क्यों एग्रीवेट हो रहा है, बढ़ क्यों रहा है, क्योंकि अंदर रिस्क है। आप केमिकल डालते हो, रिस्क पैदा कर रहे हो। आप जो ये फूड हाई जो कहते हैं ना जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड हाइब्रिड प्रोसेस्ड ये फूड डाल रहे हो तो आप रिस्क क्रिएट कर रहे हो, तो बॉडी विल रिस्पॉन्ड। फिर कहते हैं तो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, तो बॉडी को रिस्पॉन्ड तो करना, तो वो ठीक कर लेगा उसको। आप उसको रिस्पॉन्ड नहीं कर, आप उसके साथ लड़ने लग गए वो बढ़ेगा, आप उसको डाउन करोगे बढ़ेगा, डाउन करोगे तो आप ये डांस ऑफ डिस्ट्रक्शन चलता रहेगा। क्या ये प्लांटर प्लांटर फैसाइटिस ठीक हो सकता? बिल्कुल आसानी से ठीक हो सकता, बहुत आसानी से ठीक हो सकता। लेकिन आपको करना क्या पड़ेगा, आपके बॉडी का रिकवरी फैक्टर को वीक करने की जगह स्ट्रांग करना। आप दवाई खा के उसको डाउन कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो, दर्द हो रहा है तो आपने कोई दवाई खा ली दर्द की, वो क्या प्रोस्टाग्लैंडिन इनहिबिटर है। आपके बॉडी को वही बताता है कि यहां पे प्रॉब्लम है, इन्फ्लेमेशन है, आप उसी को बताने नहीं देते तो नर्वस सिस्टम भी खराब हो जाएगा। तो बॉडी के रिस्पॉन्स, अगर आप मैनेजमेंट कर रहे हो दर्द को कम कर रहे हो तो कम से कम झेलने की क्षमता बढ़ाओगे तो वो आपको दवाई खा के कम करने की जरूरत नहीं होगी, बॉडी खुद ही उसको हैंडल कर लेगा। तो बॉडी का इम्यून रिस्पॉन्स, बॉडी का प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स, इसको आपको स्ट्रांग करना पड़ेगा। और ये कैसे करेंगे आप, ये कैसे करेंगे आप, तो आपको ये समझना पड़ेगा बॉडी कैसे करता, बॉडी इम्यूनिटी कैसे बढ़ाता, बॉडी अपना रिजेनरेटिव फैक्टर को कैसे बढ़ाता। वो बढ़ाता है हमेशा कुंभक से। टू गिव यू एन एग्जांपल, एक एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूँ और थोड़ा सा डिटेल एग्जांपल दे रहा हूँ, हालांकि ये फिर यूनिवर्सिटी क्लास बन जाती है, एक एक चीज समझाते जाओ। अब क्या कीजिए, किसी का अगर लिवर का इशू है ना, लिवर सिरोसिस हेपेटाइटिस ऐसा करके कुछ है, या फिर उसको मेटाबॉलिक इशू है, तो आप क्या करें, उसकी सांसें सुनने की कोशिश करें, उसकी सांस को सुनने की कोशिश करें। क्योंकि आप कोई डायनामिक डायग्नोसिस लेके आते हो, डायग्नोसिस एक ऐसा जिसपे कि एक ट्रीटमेंट बना सके, क्योंकि अभी जो डायग्नोसिस है उस पर ट्रीटमेंट नहीं होता, उस पर कोई ना कोई केमिकल से उसको रोकने या उसे लड़ने की हम कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि आप केमिकल डायग्नोसिस कर रहे हो हमेशा, और तो कोई डायग्नोसिस कर ही नहीं रहे। तो इन टर्म्स ऑफ योर सिम्टोमेटिक डायग्नोसिस भी अगर आप और ज्यादा अच्छा करते हैं, या डायनेमिक डायग्नोसिस क्या बोल रहा हूं मैं, कि उस समय आपका शरीर करने की क्या कोशिश कर, अगर लिवर खराब है तो शरीर करने की क्या कोशिश कर रहा है, एक चीज आप देख सकते हैं सांसों के जरिए, आप देख सकते हैं और भी चीजें देख सकते हैं, मगर आपको एक एग्जाम्पल लेके समझा रहा हूं। दूसरा एक और एग्जाम्पल पकड़िए किडनी वाला, तो लिवर सिरोसिस और किडनी का इश्यू जिसको जिसको डायलिसिस हो रहा, दोनों की सांस सुनने की कोशिश कीजिए, बॉडी का रिस्पॉन्स कैसा है। तो आप देखेंगे बॉडी कैसे ठीक कर रहा है लिवर को, लंबी सांस छोड़ के, एक्सहेलेशन लंबा करता है तो लिवर पे असर आता है, एक्सहेलेशन लंबा करेगा तो लिवर पे असर, और किडनी को कैसे ठीक करने की कोशिश करता है, इनहेलेशन लंबा करके किडनी को ठीक करने की कोशिश करता है। आप दवाई खा के वो फैक्टर भी बॉडी का वीक कर देते हैं, मगर उसको भी चालू रखें तो कुछ समय में ठीक हो जाएगा आपका किडनी का इश्यू और लिवर का इश्यू, मगर दवाई खा के अब उसको कभी ठीक ना हो ऐसी स्थिति में भी हम ला देते हैं। तो फॉर्मूला क्या बना फिर, लिवर को ठीक करने का फॉर्मूला क्या बना, तो एक फॉर्मूला मैं आपको बताता हूं विच वी यूज इन आर प्रोग्राम, हम ये फॉर्मूले यूज करते हैं कि आप एक यूनिट मान लीजिए 5 सेकंड
एक यूनिट, वन यूनिट इज 5 सेकेंड, तो 5 सेकेंड या 1 यूनिट इनहेलेशन, 1 यूनिट होल्ड सांस को रोकना, और 4 यूनिट एक्सहेलेशन। जब आप करेंगे तो आपके लिवर की तरफ में वो असर जाता है, लिवर ठीक होना शुरू हो जाएगा। 4 यूनिट इनहेलेशन, 2 यूनिट होल्ड, 1 यूनिट एक्सहेलेशन, ऐसा करेंगे तो आपका किडनी की तरफ में असर जाता है। अब हमारे पास सोल्यूशन निकल गया कि लिवर को कैसे रिजुवेनेट करना, वरना डॉक्टर के पास जाएंगे आप, वो क्या बोलेगा, लिवर खराब है लिवर ट्रांसप्लांट करा लो, किडनी खराब है किडनी बदलवा लो, हार्ट खराब है हार्ट बदलवा लो, घुटने खराब है घुटने बदलवा लो, और कोई इलाज है, इलाज तो है नहीं। वो साफ कहते हैं जी इसका इलाज नहीं है, डायबिटीज का इलाज नहीं है, फिर भी वहां पे जाके लाइन लगाते हैं आप। जो कह रहा है कि इसका इलाज नहीं, आप वहीं पे जाके ट्रीटमेंट ढूंढ रहे हैं। दवाई से कोई इलाज नहीं है, मगर आप ड्रीम कर रहे हैं कि कोई जादुई दवाई आ जाए। मतलब ह्यूमैनिटी क्या इस लेवल कदर तक गिर चुकी है, उसकी समझ बिल्कुल ही खराब हो चुकी है। तो हम तो इससे अच्छा कर सकते हैं, ये तो हम कुछ गड़बड़ कर रहे हैं। तो कभी ना कभी तो आंखें खोलनी पड़ेंगी ना भाई। आपने एक पैथी को छोड़ा, एक पैथी के अलावा कुछ और छोड़ा ही नहीं, तो ठीक है भाई, कोई मैनेजमेंट करना है उसको लेके, तो वही यूज करना पड़ेगा। हमारे पास कोई चारा नहीं, क्यों हमने ही किया ये, मगर ट्रीटमेंट कब करेंगे आप? मैनेजमेंट ही करते रह जाओगे, ट्रीटमेंट नहीं करोगे, बोलोगे मेरी प्रॉब्लम बढ़ रही है प्रॉब्लम बढ़ रही है, ऐसे तो काम नहीं चलेगा। तो क्या आपको अपने ऑर्गन को ठीक नहीं करना? नहीं नहीं, मैं फूड अच्छा कर देते हैं, भोजन अच्छा कर देते हैं, ट्रीटमेंट हो जाएगा। अरे बॉडी की रिकवरी स्ट्रेंथ को भोजन थोड़ी बढ़ाएगा, भोजन खा के आप मैराथन थोड़ी दौड़ते हो, आपकी जान लगती है भोजन को पचाने में, फूड को पचाने में आपके शरीर की शक्ति, उसको कौन बढ़ाएगा? हाँ उसको बढ़ा लीजिए, उसके बाद कुछ भी खाइए, पत्थर भी खाओ तो भी हजम हो जाएगा, तो उसको कौन बढ़ाएगा? उसको तो आपका शरीर जो है वो, उसके पास एक तरीका है उसको बढ़ाने का, आप केवल उसको यूज कीजिए तरीके को, वो बढ़ जाए। तो हमारे पास बहुत एग्जांपल हैं ऐसे ऐसे कंडीशन के, बहुत लोग हैं ऐसे जो कि उनके सेंसेस ही नहीं थे किसी ऑर्गन किसी लिम में, और सेंसेस वापस आ गए। पैरालिटिक पेशेंट 95-96% सेंसेस वापस आ गए, क्यों? क्योंकि हम बॉडी आपका जानता है कैसे इसको ठीक करना, मगर आप दवाई ढूंढ रहे हैं उसकी। प्रॉब्लम ये है भाई, आप किडनी को ठीक करने की कोई दवाई होती है क्या? कोई दवाई नहीं होती, और आप सोच रहे कोई दवाई खा के मैं ठीक हो जाऊं, तो ऐसा तो कभी नहीं होने वाला। आप किडनी को रिजुवेनेट कर दो, किडनी का रिजुवेनेशन होता ही है। तो ऐसे लोग हैं जिनका ड्रॉप फुट होता था, मैराथन रनर जिनका ड्रॉप फुट हो गया, डॉक्टर ने कह दिया भाई आपका करियर गया, 1 साल के अंदर 1 साल के 6 महीने के अंदर तैयारी शुरू कर दी उन्होंने, फ्रोजन शोल्डर, लॉक जॉ, माइस्थीनिया ग्रेविस, टेनिस एल्बो, नाम लीजिए आप ऐसे चीजों का, कहीं पे सेंसे नसें जो है बिल्कुल ही खराब हो गई, तो उसको रिजुवेनेट हो, वो रिजुवेनेशन हो गया उसका। तो ये तो आपको करना, ट्रीटमेंट तो करना पड़ेगा, बिना ट्रीटमेंट किए आप ठीक तो होने नहीं वाले। और सोचेंगे कि नहीं हमने तो हजारों डॉक्टर को दिखा लिया, हमने इतनी सारी चीजें कर ली, तो गलती किसकी? आप सिंपल बात, आप समझिए पहले चीजों को, आप समझदार लोग हैं, आप अपनी पढ़ाई लिखाई जो कर ली है उसका इस्तेमाल ना करें। गूगल में सॉल्यूशन मिलता तो सारी दुनिया हेल्दी होती ना, आप ऑनलाइन सॉल्यूशन ढूंढ रहे हैं ना, अगर सॉल्यूशन मिलता सारी दुनिया हेल्दी होती। तो सॉल्यूशन तो ऐसा है नहीं, आपकी बॉडी, लेकिन इसको बचा लीजिए। नोबडी विल टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर दिस बॉडी, द बॉडी इज टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर इटसेल्फ। आप उसका वो फोर्सेस फैक्टर्स ऑर्गन स्ट्रेंथ ये बढ़ा लीजिए। नहीं नहीं, जोश में आके एक्सरसाइज करोगे तो हार्ट अटैक हो जाएगा, कम से कम हार्ट को उस एक्सरसाइज को सपोर्ट करने लायक तो बना लो, उसके बाद कुछ भी कीजिए। अगर आप ऑर्गन स्ट्रेंथ बढ़ा लें, रिकवरी फैक्टर बढ़ा लें, अपनी इम्यूनिटी बढ़ा लें, तो उसके बाद आप झेल जाएंगे इन सब चीजों, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। कितना टाइम लगेगा आपको बढ़ाने का, केवल सवाल वही है, क्या वो ठीक हो जाएगा? हाँ बिल्कुल ठीक हो जाएगा, कितना टाइम लगेगा, दैट इज द ओनली क्वेश्चन। किसी को 3 महीने, किसी को 6 महीने, किसी को साल भर। अब मैं आपको डील देता हूं, 3 साल के अंदर आपकी सारी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। कोई और डील है, ऐसी ऑप्शन है आपके पास में? और मैं आपको ये बता रहा हूं, आप जितनी दवाइयां खाओगे, आप टाइम का फैक्टर है, आपके ऑर्गन्स फेल होने लग जाए, मल्टीपल डिसऑर्डर होगा, मल्टीपल इश्यूज होगा, मल्टीपल डिजीज होगा, आप देख ही रहे हैं आसपास में ऐसा हो। सो प्लीज ओपन योर आईज, सेव योर बॉडी। अपने शरीर को अगर आप ठीक कर लें, स्ट्रांग कर लें, रेजिलेंट बना लें, तो इन सब खराब सिचुएशन के बावजूद भी आपकी लाइफ अच्छी हो जाएगी। टाइम फैक्टर केवल अलग लगेगा,
ठीक तो आपका बॉडी हर चीज को करता ही है. नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके अंगल प्रीत मैम सेज कैन माय लॉस सेंसेशन इन लोअर बॉडी आफ्टर पैरालिसिस अटैक एंड टीबी फ्रॉम बैक आफ्टर ऑपरेशन कैन इट बी रिजॉल्व. देखिए दो चीज आप समझिए. इन्फेक्शन अलग चीज होती है, क्रॉनिक प्रॉब्लम अलग चीज होती है. क्रॉनिक प्रॉब्लम ऐसे मान के चलिए आपके शरीर में कोई ऑर्गन काम नहीं कर रहा, कोई हार्मोन इश्यू हो गया, सपोज कि मसल इश्यू हो गया, नर्व इश्यू हो गया, ये सब क्रॉनिक प्रॉब्लम. इन्फेक्शन हमेशा बाहर से आता है. तो टीबी कहते हैं तो एक बैक्टीरिया है जो बाहर से आ गया. खास करके अगर आप ऑपरेशन कराएंगे तो आजकल देखने में आ रहा है कि ऑपरेटिंग टेबल पे सबसे बड़े बड़े इन्फेक्शन होते हैं, हॉस्पिटल में सबसे बड़े बड़े इन्फेक्शन होते हैं. तो हॉस्पिटल जाएंगे और आप इन्फेक्शन लेके आएंगे तो कोई ताज्जुब वाली बात ना समझिए. ये आप थोड़ा पढ़ने की, क्योंकि इंफॉर्मेशन एज है ना, नेट से फट से पढ़ सकते हैं, आपको कोई बेवकूफ नहीं बना सकता. कुछ चीजें तो आप पढ़ ही सकते हैं ना, हर चीज तो सच है नहीं, मगर कुछ चीज तो सच है. तो आप देखेंगे सबसे खराब इन्फेक्शन कहां होते हैं, सबसे खतरनाक इन्फेक्शन कहां होते हैं, हॉस्पिटल में होते हैं. हॉस्पिटल में, ऑपरेटिंग टेबल में सबसे खतरनाक इन्फेक्शन. क्योंकि मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं, एक कोई एंटीबायोटिक उस किसी इन्फेक्शन के खिलाफ में आप लेके आ जाइए, अगले 5 से 10 साल के अंदर वो काम नहीं करता एंटीबायोटिक. डीडीटी आपने सुना है ना, कभी हम कॉकरोच को मारने के लिए डीडीटी और मच्छर को मारने के लिए इस्तेमाल करते थे, आज सारे कॉकरोच और मच्छर डांस करते हैं डीडीटी के ऊपर. तो अगर यही आपकी प्रवृत्ति रही, जो कि पाश्चात्य प्रवृत्ति है कि मार के हम जीत लेंगे किसी को, तो गड़बड़ है. हमारे देश में इसीलिए कहते हैं भाई कर्म दोष लगेगा. हमारे देश में क्या कहते हैं भाई, तुम मार के जीतोगे तो कर्म दोष तुमको तो लगेगा. तो मार के ही जीतना नहीं होता, ये एंटीबायोटिक का कल्चर जो है ना, मार के जीतने वाला कल्चर है, ये पाश्चात्य जगत से आया. तो आप एंटीबायोटिक बना लो जी, 5 साल में बेकार हो जाएगा वो, अब क्या करोगे. तो सारी की सारी जो एलोपैथिक फ्रेटर्निटी है बहुत डरी हुई है इस वक्त, क्योंकि वो एक ही इलाज करते हैं एंटीबायोटिक, और तो कोई इलाज है ही नहीं उनके पास में. इन्फेक्शन का ही इलाज करते हैं और तो कोई इलाज है ही नहीं, मैनेजमेंट है हर जगह. अब वो भी खराब हो रहा है, वो भी कह रहे हैं कि भैया 5 साल के बाद 10 साल के बाद एंटीबायोटिक ही नहीं बचेंगे इलाज करने के लिए, इन्फेक्शन और नए आ जाएंगे. कोरोना आया ना जैसा, कोरोना की तरह और 50 चीजें वेट कर रही है केवल, वे तुम ज्यादा जोर लगा रहे हो, अभी देखते हैं तुमको थोड़े टाइम बाद में. तो क्या आपको लगता है आपको अपने बच्चे के लिए ऐसी दुनिया छोड़ के जानी है जो जीने लायक नहीं रहे. तो ये फिरंगी थॉट प्रोसेस ये ना पाश्चात्य जगत का, जो गुलाम बने हुए हैं ना, हमें ये हटाना पड़ेगा. जो सबसे मूर्ख प्रजाति कोई हुई है ना ह्यूमन हिस्ट्री में, ये गोरे हुए फिरंगी हुए, इससे मूर्ख तो आज तक कोई नहीं हुआ, कोई जानवर इतना मूर्ख नहीं है जितना कि ये मूर्ख है. और उस मूर्खता के चक्कर में हम फंसे हुए हैं, क्यों, हमारे अंदर गुलाम की प्रवृत्ति. किसी ने अंग्रेजी बोल दिया, टाई पहन लिया तो हेल्दी हो गया. अरे कम से कम ये इससे निकलना पड़ेगा आपको, ठीक है ना. तो वो जो काम कर रहे हैं उससे कोई अच्छा रिजल्ट तो आ नहीं रहा, कब आंखें खोलेंगे भाई. वो कहते हैं इसका, देखो हमारे पास में आओ ट्रीटमेंट, हम ट्रीटमेंट नहीं करेंगे, हमारी दवाइयां खाओ, हमारा धंधा चलाओ. तो अपने हेल्थ के बेसिस पे क्या आप किसी लाइफ के ऊपर आप किसी का और का धंधा चलाओगे. तो इससे तो आपको निकलना पड़ेगा कहीं ना कहीं, ये नहीं निकलोगे तो प्रॉब्लम है हमारे. आप अपने बारे में छोड़ दीजिए, क्या अपने बच्चों की लाइफ आप बर्बाद कर देंगे आज ही के टाइम. तो ह्यूमन जीनोम को डिविएट कर दिया हमने इस ट्रीटमेंट की वजह से, हमारा जेनेटिक्स खराब हो चुका है. कहते हैं जी आपके ना पूर्वज को बीमारी थी डायबिटीज, आपके बाप दादा को डायबिटीज था, आपको हो गया. 100 साल पहले किसको था, किसी को भी नहीं था. हाँ तो क्या आप मार्स से टपके, वो दूसरे ग्रह से आए, वो अगर जेनेटिक्स है तो 100 साल पहले आपके 2 जनरेशन पहले होना चाहिए था, नहीं था. तो कुछ सवाल क्यों नहीं पूछते आप, कुछ भी बोलता है कोई भी और मान रहे हो. थोड़ा अंग्रेजी में कोई ग्रीक और रोमन शब्द बोल दिया, आपने सोचा अरे ये तो भगवान है हमारा,
अरे आपके पूर्वज बहुत समझदार थे, आप ना बहुत इंटेलिजेंट स्पीशीज की पैदाइश हो, प्रॉब्लम आप मानने को तैयार नहीं हो कि आप समझदार, यही प्रॉब्लम है। इसलिए बार बार कह रहा हूं आप लोग बहुत समझदार, क्योंकि आपके पूर्वज बहुत समझदार थे। इसीलिए आंखें खोलिए, क्वेश्चन डालिए, क्वेश्चन पूछिए कि क्या ये ठीक, ऑटोइम्यून डिसऑर्डर आप कह रहे हो क्या ठीक होता, ये जो बीमारी है क्या ये ठीक होती है। तो एक चीज तो सबको करना ही पड़ेगा, वो क्या करना पड़ेगा कि अभी देखो वातावरण तो आप ठीक नहीं कर सकते, एनवायरनमेंट आप ठीक कर सकते हो क्या, खराब कर दिया ना हमने, वो तो आप ठीक नहीं कर सकते। ठीक करने को जाएंगे 200 साल 300 साल लग जाएंगे। आप भोजन ठीक, भोजन खराब कर दिया ना, जेनेटिकली मॉडिफाई कर दिया, हाइब्रिड बना दिया, इनऑर्गेनिक बना दिया, प्रोसेस करके खा रहे हैं, क्या उसको ठीक कर देंगे एक साल में, दो साल में, दस साल में? नहीं कर पाएंगे। आज ठीक करने को जाएंगे, आज बहुत लोग काम कर रहे हैं इस तरफ में, ऑर्गेनिक रिवोल्यूशन लाने की कोशिश कर रहे हैं, है ना, पेड़ पौधे बढ़ा रहे हैं, पानी को ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत लोग काम कर रहे हैं, मगर 100 साल 200 साल लग जाएगा, आपके आपके बच्चों के टाइम भी निकल जाएंगे, तो एकदम से तो ठीक नहीं कर पाओगे। अच्छा, आपने कोई दरवाजा नहीं छोड़ा, जाओगे तो बीमारी ठीक करने के लिए किसी हॉस्पिटल और क्लिनिक, सब सब एलोपैथी है, आपने कोई और रास्ता छोड़ा ही नहीं। तो और रास्ता हम शुरू करेंगे, हम बनाना शुरू करेंगे तो टाइम लगेगा। ऐसे में क्या होगा, मैनेजमेंट के लिए आपको कोई कुछ नहीं मिलेगा, तो आपको दर्द की दवाई खानी पड़ेगी, वह इंजेक्शन लेने पड़ेंगे, आपका शरीर तो खराब हो। तो क्या एकदम से ठीक कर सकते हैं, ऐसे नहीं कर सकते। अभी क्या कर सकते, ऐसे खराब इकोसिस्टम में आप अपने आप को जीने लायक बना सकते, ये तो 100% गारंटी है। वो कैसे करेंगे, जब आपका शरीर झेलने लायक बन जाएगा। आपको मालूम है रेड लाइट पे जाते हो, छोटे छोटे बच्चे बारिश में भी वही मिलेंगे, ठंड में, गर्मी में, सब वही मिलेंगे, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं आती। और हमारे बच्चे जो मतलब जो बहुत पॉश जगह, अच्छी जगह पे रहते हैं, जिनको घर और सब कुछ सहूलियत है, पढ़ाई लिखाई सब कर रहे हैं, वो बारिश में थोड़ा बाहर निकल जाते हैं, सर्दी जुकाम हो जाता। हमारे ये दोनों बच्चों में फर्क कहाँ पे है, जो रेड लाइट पे है हमारे बच्चे हैं और जो एक अच्छी जगह पे हमारे बच्चे हैं, इन दोनों में फर्क क्या? जो रेड लाइट पे बच्चे हैं वो झेल पाते हैं, वो सिचुएशन को झेल पाते हैं। जो घर में बच्चे हैं उनको ऐसी फैसिलिटी दे दी है, वो झेल ही नहीं पा रहे, उसका शरीर ना दिमाग झेल पा रहा है, ना शरीर झेल पा रहा है, कुछ नहीं। तो हमने पूरा का पूरा अपना संस्कार, संस्कृति बदल दी, इसको ठीक करना पड़ेगा, मगर वो ठीक करने में भी टाइम लगेगा। एकदम से आपका शरीर कितना रेजिलेंट हो सके, ये किस पे डिपेंड करता है? तो कोई अगर आपको एग्जांपल देता हूं, कोई मार रहा है आपको, मुक्का मार रहा है, आप कैसे बचाते हो अपने आपको? आप सांस रोक के बॉडी को टाइट कर देते हो, आया ना भाई, डरावनी मूवी देखी आपने, हॉरर मूवी देख रहे हो, डरावना सीन आ गया, कैसे बचाते हो, कैसे उससे बचते हो? आप सांस रोक लेते हैं कि नहीं रोक लेते? तो आप बचाते कैसे अपने आपको? सांस रोक के, यानी सांस रोकना, रोकने से आपका रिस्पॉन्स या रेजिलियंस या सहन शक्ति बढ़ जाती है, इसी को तपस्या कहते हैं, आपकी सहन शक्ति बढ़ जाती है, किसी भी चीज के लिए सहन शक्ति बढ़ जाएगी। तो आप सांस रोकने की कैपेसिटी अगर देखेंगे, जो बहुत वीक इम्यूनिटी होती है उसकी सांस रोकने की कैपेसिटी बहुत कम होती है, आप उसको बढ़ा लीजिए, उसकी इम्यूनिटी बढ़ जाएगी। कम से कम ये तो करिए कि आपके शरीर की झेलने की क्षमता बढ़ा दें, आपकी काम करने की कैपेसिटी बढ़ा दें। अब आज तो आपको किचन में बैठ के कुछ हाथ पांव जोर नहीं लगाना पड़ता, पहले औरतें बहुत हेवी चीजें करती थी तो उनकी इम्यूनिटी अच्छी रहती थी, उनका शरीर अच्छा रहता था, स्ट्रांग, उनकी सहन शक्ति अच्छी रहती थी, आज तो बिल्कुल ही वीक हो गई। लेकिन आज आपको जरूरी भी नहीं है ना कि आप दो मटके सिर पे लेके कहीं 2 किलोमीटर चल के जाओ, आपके घर में पानी आ रहा है। तो ऐसे में जरूरी है कि हर एक इंसान को कुंभक करना चाहिए, ताकि उसके शरीर की वो सहन शक्ति, वो रेजिलियंस, वो इम्यूनिटी वो बढ़ी रहे। आज कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास, अगर आपको अच्छा होना है तो अपने शरीर को ठीक कर लीजिए। अपने शरीर को बहुत आपने अब्यूज किया, इसको कोई काम नहीं करने दे रहे आप। ये जब बुखार करता है कोरोना को ठीक करने के लिए, आप बुखार कम कर देते हो। ये उल्टी करता है, आप उल्टी बंद कर देते हो। दस्त करता है, दस्त बंद कर देते हो, इसको काम ही नहीं करने देते। ये दर्द करता है, ठीक करने के लिए दर्द बंद कर देते हो आप। तो इसकी काम करने की जो शक्ति है वो तो बढ़ाना ही पड़ेगा। एक गारंटी मैं आपको देता हूं, आप कुंभक करना शुरू कीजिए, आपकी लाइफ ऐसी बदल जाएगी आपको आश्चर्य होगा, आगे की लाइफ आपकी बहुत अच्छी हो जाएगी। कितना ठीक होगा कितना नहीं, उस पर जाने की जरूरत ही नहीं है, मैं तो आपको सीधी सी गारंटी दे रहा हूं, आप कुंभक करना शुरू कीजिए,
आपकी लाइफ हर एरिया में आप शरीर से कितना काम कर सकेंगे, आपकी बीमारी हो चाहे डायबिटीज हो चाहे ब्लड प्रेशर हो न्यूरोमस्कुलर डिसऑर्डर हो, सब में फायदा होगा। आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो जाएगी, आगे चल के कोरोना जैसे सिचुएशन आए तो आपको कोई दवाई की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपका बुढ़ापा बहुत सुंदर हो जाएगा, भी इंडिपेंडेंट हो जाओगे, डिपेंडेंट नहीं रहोगे किसी, आपको हॉस्पिटल में नहीं जाना पड़ेगा, हॉस्पिटल के आईसीयू में लैंड नहीं करना पड़ेगा। हमने तो यहां तक देखा है कुंभक करने वाले बंदे को हार्ट अटैक भी हो जाता है तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होती, ठीक है। ऐसे बहुत एग्जाम्पल है, एक नहीं बता रहा मैं कि किसी एक लोनली एग्जाम्पल नहीं, ऐसे बहुत एग्जाम्पल, हार्ट अटैक हुआ झेल लिया, उसके बाद में चल के डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने कहा तो आपको तो हार्ट अटैक आया, उसने कहा ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं मुझे। ये कुंभक का कमाल है, नहीं तो उसके स्टेंट लग गए होते पता नहीं कितने। तो ये अब ये अपने शरीर की क्षमता बढ़ा दी, इसको क्रिमिनल ना बना दें, हमने ना दवाई दे दे के इसको क्रिमिनल बना के रखा हुआ है कि ये हर चीज गलत ही कर रहा है, शरीर कोई भी चीज गलत नहीं करता, इसको क्रिमिनल ना बनाए, इसको सपोर्ट करें, आपकी लाइफ सुधर जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीमा मैम टॉक्स अबाउट टेनिस एल्बो एंड फ्रोजन शोल्डर, ये तो बात हमने कर लिया, वी हैव मेनी एग्जांपल्स ऑफ दैट। हम जो बात कर रहे हैं ना, ऐसे बहुत लोग हैं जो इससे निकल गए, है ना। अब आपको मैकेनिज्म मैं बताऊंगा, उसमें मैकेनिज्म को भी मैं 100 तरीके से डिस्क्राइब कर सकता, मगर क्या इतना ज्ञान भी करके भी फायदा तो नहीं होने वाला ना आपको? मुझे बता दो, मैं बताऊंगा कैसे ठीक होगा, उससे फायदा हो जाएगा आपको? नहीं, जब तक आप करोगे नहीं, आप करेंगे तो फायदा होगा। ज्ञान कितना भी इकट्ठा कर लीजिए, इतना ज्ञान गूगल में सारा भर लीजिए कि आपकी बीमारी ठीक हो गई है, इतना ज्ञान है, डॉक्टर कहते हैं डॉक्टर सब कुछ जानता है मगर एक भी बीमारी ठीक नहीं करता, कमाल की बात है। ऐसा भी ज्ञान क्या ज्ञान है जो सब कुछ जानने के बाद में कोई बीमारी ठीक नहीं हो रही? तो क्या हमने ये प्रूव किया है, कोई ऐसा एग्जाम्पल है क्या ऐसा करने से ठीक होगा? हाँ, हमारे पास बहुत एग्जाम्पल है ना, तो बड़े टेस्टिमोनियल है जो आपको हम आपके ग्रुप में भी शेयर करेंगे, ऑनलाइन भी जाएंगे, अगर चैनल पे भी जाएंगे तो बहुत सारे ऐसे टेस्टिमोनियल देखेंगे, है ना। ऐसी ऐसी चीजें जिसे हम कहते हैं ना कि जादुई, भाई इम्पॉसिबल चीज है, इम्पॉसिबल बॉडी के लिए कुछ भी नहीं है। ये शरीर इतना कमाल का मैकेनिज्म है कि लाखों सालों से इसने कोई ऐसी खतरनाक बीमारी होने ही नहीं दी ह्यूमन बींग को, ये आज हो रहा है हमारे साथ में। तो टेनिस एल्बो या इस तरीके की जो, ये आपको एक या और एग्जाम्पल, चलो ठीक है, आपको एक एग्जाम्पल, आप खुद करके देख सकते हो, ये है ना, कहीं जाने की जरूरत नहीं है, आप खुद करके देख सकते हो। ऐसे हमने बहुत किए, मैंने तो अपने ऊपर ही बहुत एक्सपेरिमेंट किया हुआ। तो अगर आपकी बॉडी स्टिफ है, ठीक है ना, जब भी हम स्टिफनेस की बात करते हैं तो इसको मैं और भी तरीके से डिस्क्राइब कर सकता हूं, हमेशा कफ वात दोष होता है। अगर आयुर्वेदिक टर्म में आप बात करें तो कफ वात दोष होता है, और कफ वात दोष के अंदर एक चीज कमी होती है आपके बॉडी के अंदर, वो क्या कमी होती है? आपके बॉडी का हीट जनरेटिंग कैपेसिटी कम होता है, यानी बॉडी में हीट कम बनती है। अगर आप बॉडी में थोड़ा हीट बना लो ना, आपके जॉइंट जो है ना वो लूज हो जाते हैं। अच्छा भाई, ये कैसे प्रूफ करोगे? कुंभक एक बहुत विशाल सब्जेक्ट है, अगर 100 साल इसके ऊपर रिसर्च हो तो भी कुंभक बहुत कम ही पता लगेगा लोगों, इतना विशाल सब्जेक्ट है। मगर इसको सबसे सिंपल चीज पे लाके आपको समझाने के लिए बता रहा हूं कि सांस रोकना कुंभक, ठीक है ना, ऐसे मैं बोल रहा हूं, लेकिन कुंभक और भी बहुत कुछ है। बहुत तेजी से सांस लेने के लिए भी आपकी कुंभक कैपेसिटी होनी चाहिए, तभी तेजी से सांस ले पाएंगे। मैं उस पर अभी नहीं जा रहा, कंफ्यूज नहीं कर रहा, सिंपल बात, सांस रोकना कुंभक। चलो सांस रोकिए, आप जितना कैपेसिटी हो, आप 10 मिनट तक करो सांस रोक के, फिर छोड़ो, इनहेल करके सांस रोको फिर छोड़ो, इनहेल करके सांस रोको फिर छोड़ो, ऐसे 10 मिनट तक करो। आप में से ज्यादातर लोगों को ना शरीर में पसीना आने लग जाएगा, पहली बात। ये ऐसे कैसे पसीना आ जाएगा? क्योंकि आपके बॉडी में हीट बढ़ गई। तो आप क्या बोल सकते हैं कि कुंभक करके मेरी हीट बढ़ गई? आपने एक्सरसाइज तो किया नहीं, कुंभक करके हीट बढ़ गई। दूसरा, आपको गर्मी लगना पक्का चालू हो जाएगा, तो आपको पता चल जाएगा कि गर्मी से हीट बढ़ गई।
अब एक्सपेरिमेंट चालू करें, ठीक है ना, किसी एक जैसे एल्बो है उसको बेंड करने की कोशिश करें, कहां तक बेंड कर सकते, ठीक है, तो ऐसे 10 मिनट तक कुंभक करें और फिर बेंड करने की कोशिश करें कहां तक बेंड कर सकते, आप देखेंगे ज्यादा बेंड कर पाए, नहीं तो नॉर्मली एक्सपेरिमेंट करते हैं ना, बैठ के आप घुटने से अपने सिर को लगाने की कोशिश करते हैं, खड़े होके आप ट्राई करके देखो, पहले लगाओ कहां तक पहुंचते हैं, उसके बाद कुंभक करो 10 मिनट का, उसके बाद वापस लगाओ, आप देखो कि ज्यादा बेंड हो गया। तो किया क्या कुंभक ने, किया क्या कुंभक ने, कुंभक ने आपके बॉडी के अंदर हीट जनरेट कर दिया जिसकी वजह से जॉइंट फ्लेक्सिबल हो गए, तो क्या हुआ, कफवात दोष कम हो गया, आपके जॉइंट फ्लेक्सिबल हो गए, और उस समय ही पता चल जाएगा अरे जो मुश्किल हो रहा था मुझे, अरे वो तो बड़ी आसानी से हो गया। यही चीज अगर हम एक मॉड्यूल बना के स्पेसिफिकली नंबर देके आपके साथ करवाना शुरू कर दें तो फास्टर ट्रीटमेंट हो जाएगा। यही हम करवा रहे ना, ये तो आसानी के लिए मैंने बता दिया, हम तो बॉडी की पोजीशन लेके ब्रेथ होल्ड एक तरीके से आपकी कैपेसिटी के हिसाब से हम करवाने की कोशिश करते हैं, तो उससे बड़ी जल्दी रिजल्ट मिलता है, है ना। दूसरी चीज, केवल ये उस जॉइंट की तरफ ही एड्रेस नहीं कर रहा, कुंभक करते ही आपका मेटाबॉलिक स्ट्रेंथ बढ़ रहा है, आपको भूख अच्छी लगने लग जाएगी, जो हजम नहीं हो रहा वो भी हजम होने लग जाएगा। एक एग्जाम्पल नहीं है, सैकड़ों एग्जाम्पल नहीं है, हजारों एग्जाम्पल है हमारे पास। अब हमारे पास में वो नहीं है, जब शुरुआत मैंने किया था उस समय लोग बड़े ऊटपटांग क्वेश्चन पूछते थे बिना समझे जाने, आज तो मेरे पास हजारों एग्जाम्पल है। तो सवाल सिर्फ इतना ही है, सवाल केवल एक, क्वेश्चन केवल एक है, क्या आप डिपेंडेंट होना चाहते हो किसी चीज के ऊपर जो आपको ट्रीट करेगा नहीं, या फिर थोड़ा अपने शरीर को रेस्पेक्ट देना चाहते हो, इसकी हेल्थ बढ़ाना चाहते हो, सवाल सिर्फ यही है। और वो जो होगा वो कुंभक ही कर सकता है, क्योंकि उसी के जरिए आपका शरीर काम करता, हम उसी को इस्तेमाल करके आपको ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक तो सभी होंगे, ये तो गारंटी है, ठीक तो सभी होंगे, कितना कितना नहीं वो डिपेंड करेगा आपके सिचुएशन के ऊपर, आपकी कमिटमेंट के ऊपर, बॉडी की स्टेट के ऊपर भी। एक 80 साल के बंदे को भी इतना फायदा होगा कि उसकी लाइफ बहुत अच्छी हो जाएगी, मगर क्या वो कंप्लीटली 16 साल के बन जाएंगे, ये आइडिया मत रखिए। 80 साल में रह के अगर आप डिपेंडेंट नहीं है, सब कुछ कर पा रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, उतना चाहिए। आप ये मत सोचिए 80 साल में आपको वो मैराथन दौड़ने की कोशिश करनी है ना, क्योंकि कैपेसिटी है आपके बॉडी की। ये पक्का है कि आपकी लाइफ बहुत अच्छी हो जाएगी, ये पक्का है कि कोई भी बीमारी जो आप बोल रहे हैं अंग्रेजी में, ग्रीको रोमन शब्द में बोल रहे हैं, उसके सारे सिम्टम आपके निकाल सकते हैं, है ना। लेकिन आप अपने आप को सूट करने के लिए आप नंबर में मत तौलने की कोशिश कीजिए। सबसे अच्छा डायग्नोस्टिक इक्विपमेंट क्या है, आपका शरीर है। सबसे पहले किसको पता चलेगा कि आपको फायदा हो रहा है, लैब को नहीं पता चलेगा, आपको पता चलेगा। और अगर आपका शरीर कह रहा है कि मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, चाहे कोई भी कितना भी आपके शरीर में से खून निकाल के, कुछ भी निकाल के, अंदर झांक के आपको बताने की कोशिश करे कि आप ठीक नहीं है। आपकी बॉडी अगर बोल रही है, आपका शरीर अगर बोल रहा है मैं ठीक हूं, तो आप ठीक है। ये थोड़ा भरोसा करें अपने शरीर पे, कि दुनिया में ऐसा कोई डायग्नोस्टिक इक्विपमेंट नहीं बना जो इतना एडवांस हो जितना कि आपकी बॉडी। और 700-750 डायग्नोसिस होते हैं, और कितने होने चाहिए, 72 लाख डायग्नोसिस होने चाहिए। तो अभी तो पासिंग नंबर पे भी नहीं पहुंचे हैं, और उसी के बेसिस पे आप डिसाइड कर रहे हो कि आप ठीक हो या नहीं। ये हमें सोचना पड़ेगा। एक और क्वेश्चन लेंगे। वी विल टेक वन क्वेश्चन फ्रॉम द रेज्ड हैंड्स। प्रज्ञा ठाकुर, यू कैन आस्क योर क्वेश्चन प्लीज, आई हैव अनम्यूटेड यू। हेलो, हां जी बोलिए। यस मैम, यू आर ऑडिबल। बस मैं सुना, बहुत ही अच्छा लगा आपका, आप बहुत डिटेल में बहुत अच्छा समझाया, लेकिन मैं ये क्लास अभी ज्वाइन नहीं कर सकती हूँ, ये वेबिनार, मुझे थोड़ा कुछ काम है, ये तो नेक्स्ट कोर्स में शायद मैं करेगी।
वो देखिए, हम आपको बोलते नहीं है कि आप ज्वाइन करिए, आप जब अपनी सहूलियत है उसके हिसाब से ज्वाइन करिए। हमने ये नहीं बोला कि आप ज्वाइन करिए, हमने कहीं पर भी ये नहीं बोला, हमने केवल आपको बताया कि प्रॉब्लम क्या होती है कैसे ठीक होती है, ये सब बताया, तो आप अपनी सहूलियत के हिसाब से ज्वाइन कीजिए। कोई एक क्वेश्चन है किसी के पास में तो ले सकते हैं हम, कोई और क्वेश्चन है तो हम ले सकते। हेलो, ओके अमिता मैम, यू कैन आस्क योर क्वेश्चन प्लीज। अमिता क्राउन का बताइए प्लीज, क्राउन का कोई उपाय बताइए, बहुत ज्यादा क्रैम्प आता है। मुझे अचानक व्हेन आई वाज 19 इयर्स ओल्ड मुझे एपिलेप्सी हुआ था मिर्गी। तो अभी पहले तो मैं दवाई लेने भूल जाती थी कभी, बहुत नींद, मतलब आदत नहीं था दवाई लेने का। तो उसके बाद अभी तो दवाई लेती हूँ, बट आई हैव नॉट हैड एपिलेप्सी काफी साल से, पर दवाई लेती हूँ। तो क्या ये जो हट सकता है एपिलेप्सी? अच्छा एक बात बताइए, एपिलेप्सी में अभी फ्लेम का भी मैं बता देता हूँ, डोंट वरी, मैं फ्लेम का बता दूंगा। मैंने एक्चुअली बता दिया आपके पहले, फिर भी एक बार और रिपीट कर दूंगा। एपिलेप्सी में होता क्या है इन टर्म्स ऑफ व्हाट यू सी इन पर्सन, वो कर क्या रहा है? अगर देखेंगे तो क्या वो सांस रोक के बॉडी को टाइट कर रहा है, सांस रुक रही है उसकी बॉडी टाइट हो रही है, क्या यही होता है? बिल्कुल पूरा। और या मेरे लिए माय आईज फ्लिकर, या आईज फ्लिकर एंड द ब्रीदिंग स्टॉप्स एंड लेफ्ट साइड गेट्स पैरालाइज्ड। या सो लेट्स जस्ट फोकस ऑन दैट पॉइंट वेयर ब्रीदिंग स्टॉप्स। या सो व्हाट इज द बॉडी ट्राइंग टू डू? इट इज ट्राइंग टू स्टॉप द ब्रेथ इन रिस्पांस टू समथिंग ना, उससे बचने के लिए वो बॉडी को वो ब्रेथ को रोक रहा है ना। तो एपिलेप्टिक फिट इज अ प्रोटेक्टिव रिस्पांस टू समथिंग हैपनिंग इन योर बॉडी और ब्रेन। ओके पकड़ रहे हैं आप मैं क्या बोल रहा हूँ? ठीक है ठीक है ठीक है ना। अगर वो कैपेसिटी आप बढ़ा दो ब्रेथ होल्ड करने की, तो इसका मतलब क्या होगा, जो बॉडी करने की कोशिश कर रहा है वो आपने स्ट्रॉन्ग कर दिया ना, उसको स्ट्रेंथन कर दिया। Then the body will not have to create fits. Getting it? Yeah. मुझे जो बताया गया ब्रेन में शायद कम ऑक्सीजन जा रहा है स्ट्रेस के बारे में। देखो देखो एक बात बताओ, जिनको एपिलेप्सी होती है उनकी दवाई लेने से उनके बाद मेरा होता था, पर अभी आजकल नहीं होता है, दवाई लेती हूँ आजकल नहीं होता, तो बॉडी ने ठीक कर लिया, वो दवाई ने नहीं ठीक किया है आपको। मगर आप दवाई लेके कुछ गड़बड़ कर रहे हो जो आपको शायद मालूम नहीं और शायद किसी को भी मालूम नहीं। और जब मैं वीन ऑफ करती हूँ ना, जैसे मुझे अभी याद नहीं मुझे जितने महीने बाद नहीं हुआ तो वीन ऑफ करते हैं, दवाई से वीन ऑफ करने के 15 दिन बाद वापस होता है मुझे। तो आप क्या कर रहे हो, बॉडी को वो काम करने नहीं दे रहे हो ना। शायद वो फिट्स लाके कुछ चीजों में, जनरली क्या होता था पहले भी फिट्स होते थे तो लोगों के पास दवाई तो नहीं होती थी, दे हैड डिफरेंट अदर ऑप्शंस टू हैंडल द फिट। दांतों के बीच में कुछ फंसा देते थे ताकि वो फिट्स को रोकते नहीं थे बल्कि उनको होने देते थे। आफ्टर फ्यू इयर्स द फिट्स विल गो अवे, ऐसे बहुत एग्जांपल आपको मिल जाएंगे ठीक है ना, और उसके बाद लाइफ लॉन्ग नहीं आते थे। करेक्ट। मगर अब क्या हो गया, आप दवाई से बॉडी को वो काम नहीं करने देते तो क्या होता है, आप दवाई छोड़ देते हो तो बॉडी वापस वो अपने आप को ठीक करने की कोशिश करता है। तो यानी आपने लाइफ लॉन्ग बॉडी को काम नहीं करने देना। जो वो कुछ सालों में अपने आप को करेक्ट कर लेता था अब वो लाइफ लॉन्ग करेक्ट नहीं करेगा। तो हमको ऐसा भी सोचना पड़ेगा है ना। आपको लगता है कि किसी ने बोल दिया सफेद कोट पहन के तो बंदे ने सही बोल दिया, नहीं ऐसा नहीं है। पढ़े लिखे लोगों की बुद्धि कम होती है, मालूम है आपको, हार्वर्ड का रिसर्च है, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का रिसर्च है, जो जितना पढ़ा लिखा होता है उतना कम इंटेलिजेंट होता है। और ऑब्वियसली ये बात सच है क्योंकि हम कम इंटेलिजेंस से अगर काम कर रहे हैं तभी हम दुनिया को बर्बाद कर रहे हैं। Correct. नहीं तो कोई तरीका नहीं था कि ह्यूमन बॉडी जो है वो इतनी खराब स्टेट में आ जाती है आज के टाइम पे। तो कहने का मतलब ये कि आपको आउट ऑफ द बॉक्स जाके सोचना पड़ेगा कि आर वी थिंकिंग इन द राइट डायरेक्शन। सो यस द केपेबिलिटी ऑफ बॉडी टू हैंडल इटसेल्फ विल इंक्रीज इफ यू डू कुंभा। कुंभा करना शुरू करेंगे तो आपकी बॉडी की कैपेबिलिटी बढ़ जाएगी एंड देन यू विल सी इवन इफ यू
wean off the medication, and the relapse of the episode will go down. Okay. Ho jaye. Thank Anna, you. That is how you should handle yourself. दूसरी बात फ्लेम के बारे में, आपकी बॉडी में हीट अगर कम होगा तो फ्लेम ज्यादा होगा. तो तीन चीजें हैं बॉडी का, समझने की कोशिश कीजिए. आयुर्वेद में भी ना आजकल हमने आयुर्वेद को भी एलोपैथी वाली लाइन में धकेल दिया. वो कॉम्पीट करने की कोशिश कर रहे हैं एलोपैथी का, विच इज लाइक अ रिडिकुलस थिंग. आयुर्वेद इज अ बेटर साइंस, इट्स मच बेटर साइंस देन एलोपैथी, बट वी आर ट्राइंग टू कॉम्पीट विद एलोपैथी. ऑल द आयुर्वेदिक वैद्य कॉल देम डॉक्टर्स, कमाल की बात है. आप तो डॉक्टर तो ठीक नहीं करते किसी को, तो आप भी ठीक नहीं करोगे किसी चीज से. तो ये हमको ऐसे निकलना पड़ेगा. तो व्हाट इज कॉल्ड एज पित्त वाता, आप जरा सिंपल तरीके से आपको समझाने की कोशिश करते हैं. तो व्हेन यू कॉल फ्लेम, इट इज बेसिकली कफ और द मटेरियल एस्पेक्ट ऑफ योर बॉडी. फ्लेम क्या होता है? एक कफ है. दूसरा, ये किससे ठीक होता है? फ्लेम कम कैसे होता है? जितनी हीट होगी आपकी बॉडी में फ्लेम कम हो जाएगा. तीसरी चीज, जितना प्रेशर होता है आपकी बॉडी में उसकी वजह से आप रेगुलेशन ऑर्गन फंक्शन काम काज पे रेगुलेट करते, वात कहते हैं. प्रेशर इज वात, वात जो है ना प्रेशर है. पित्त एक तरीके से टेम्परेचर फैक्टर है आपके बॉडी का, और कफ जो है मटेरियल फैक्टर है बॉडी का. ये तीनों का बैलेंस चाहिए प्रोसेस होने में. फ्लेम ज्यादा है इसका मतलब वो यूज नहीं हो रहा, तो हीट फैक्टर कम है. हीट फैक्टर जैसे ही बढ़ेगा आपके बॉडी का, आपके बॉडी में फ्लेम कम हो जाएगा. एक सिंपल सा तरीका है, अगर शहद आप इस्तेमाल करने लग जाएं तो भी फ्लेम कम हो जाएगा आपकी बॉडी. कोई चीज जो गर्म होती है वो इस्तेमाल करने लग जाएं तो फ्लेम कम हो जाएगा. गर्म मसालों का इस्तेमाल करें, जैसे त्रिकटू का इस्तेमाल करें खाने से पहले, थोड़ा त्रिकटू ले लो तो भी आपके देखेंगे बॉडी में फ्लेम कम हो जाएगा. उल्टी कर लो तो भी फ्लेम कम हो जाएगा. पानी, नमक, सेंधा नमक डाल के गुनगुना पानी 6-7 ग्लास पी के ना आप मुंह में उंगली डाल के उल्टी कर लो. हफ्ते में एक बार उल्टी करोगे, अगले 3 महीने बाद देखोगे आपका फ्लेम कंट्रोल में. और क्या सबसे आसान तरीका क्या है? जो परमानेंट सॉल्यूशन है वो क्या है? कुंभक करोगे आपका फ्लेम कम हो जाएगा. शुरुआत में देखेंगे फ्लेम निकलना शुरू होगा. बहुत एग्जांपल है हमारे पास में. लोग कहते हैं कि हमने कुंभक करना शुरू किया, वो कफ आ रहा है गले में, कफ निकल रहा है बॉडी से. हमने कहा वो तो करना ही है ना हमको. जो आपके शरीर में अनयूटिलाइज कफ है उसको निकलना चाहिए, तो कुंभक करते ही वो निकलना शुरू हो जाता. तो आफ्टर अ सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम आप देखेंगे जिनका वेट भी बढ़ा हुआ है, जो जिनके बॉडी में हीट कम होता है ना, मेटाबॉलिक फैक्टर कम होता है, तो उनकी बॉडी में वेट अननेसेसरी वेट बढ़ा रहता. आजकल ज्यादातर लोगों में अननेसेसरी वेट बढ़ा हुआ. मेरा वेट 108 से थोड़ा सा और ऊपर ही रहा होगा. किस वजह से कम हुआ? घी खाने से कम हुआ. मैं खूब घी खाता हूं और मेरा वेट कम हुआ. कुंभक करो, घी खाओ, वेट कम हो जाएगा. तो अब ये सभी के लिए ये फॉर्मूला नहीं है, मगर कुंभक सबके लिए फॉर्मूला, कुंभक सबके लिए फॉर्मूला. आप अपने भोजन, आप एक और चीज देखो जो मैंने बताया, भूख लगनी शुरू हो जाएगी. भाई भूख कैसे लगनी शुरू हो जाएगी? कफ वात वाले लोगों को भूख नहीं लगती, ज्यादा फंस जाता है, ऐसा लगता है जैसे मूवमेंट नहीं है बॉडी के अंदर. तो भूख लगनी कैसे शुरू हो जाएगी? जब कफ डिसॉल्व होना शुरू हो जाए, यूटिलाइज होना, मटेरियल यूटिलाइज होना शुरू होगा, उसी को मेटाबॉलिक फैक्टर कहते हैं. जैसे मैंने बताया कुंभक करते हीट बढ़ता है आपके बॉडी में, पसीना आने लग जाएगा कुछ लोगों. तो आपने क्या किया? आपने मेटाबॉलिक हीट बढ़ा दिया, जठर अग्नि बढ़ा दिया. इस अम्ब्रेला को हम गार्हपत्य अग्नि कहते हैं. गार्हपत्य अग्नि आप बढ़ा दो, मेटाबॉलिक फैक्टर ठीक हो जाएगा. और जैसे ये ठीक होगा, फ्लेम से रिलेटेड, कफ से रिलेटेड कोई भी डिजीज हो रही हो, थायराइड क्या है? कफ वात इशू. हमारे पास लोग आते हैं थायराइड ठीक हो जाता है. आजकल तो हमारे पास में डॉक्टर्स ज्वाइन करते हैं, एलोपैथिक डॉक्टर्स ज्वाइन करते हैं, क्योंकि उनको भी थायराइड होता है. वो भी तो वही लोग है ना, हमारे जैसे ही लोग हैं. ये तो पता, गलती तो हमारी है ना, हमने अपने बच्चों को एक ही जगह भेजा, और भी जगह उनका दिमाग खोलना चाहिए था. तो कफवात दोष या किडनी का इश्यू जैसे है, किडनी का इश्यू क्या है? कफवात दोष है. फ्लेम का इश्यू ही है. तो कई लोगों में वो यूटिलाइज नहीं हो रहा, कई लोगों में ज्यादा यूटिलाइज होता है, तो उसे कहते हैं हाइपर थायरॉयडिज्म. अगर किसी का वात फैक्टर प्रेशर ग्रेडियंट बहुत ज्यादा है या टेम्परेचर ग्रेडियंट बहुत ज्यादा, तो उसमें कफ ज्यादा इस्तेमाल हो जाता है, इसको कहेंगे हाइपर थायरॉयडिज्म. किसी का कम इस्तेमाल हो रहा है, हाइपोथायरॉयडिज्म, है ना. तो कफ के इस तरह किडनी का इशू भी कफ वात इशू है. ब्लॉकेजेस हो रहे हैं तो कफ इशू है, ब्लॉकेजेस और कफ वात इशू. देर कैन बी वात कफ इशू ऑल्सो.
प्रेशर ग्रेडियंट बहुत ज्यादा बढ़ गया, साथ में कफ फैक्टर भी यूटिलाइज नहीं हो रहा, तो कफ वात कफ इशू आ गया, कफ वात वात कफ दोनों में फर्क होगा। तो क्या करेंगे, बॉडी में हीट बढ़ा दें, एक सिंपल फॉर्मूला है, हीट बढ़ा दो वो आप ठीक हो जाओ। वो कैसे हो सकता है हीट, आप गर्म चीजें खाओ, उससे भी होगा, उससे भी फर्क पड़ेगा, बट बाहर से आप कुछ भी लेते हैं दैट कैन बी अ सपोर्ट नॉट अ ट्रीटमेंट। उससे आपका मेटाबॉलिज्म तो इंप्रूव ठीक नहीं हो जाता ना भाई, आप बाहर से त्रिकटू खा लेते हो गर्मी बढ़ जाएगी शरीर के अंदर, मगर बाहर से आपने लाया ना, कोई भी मेडिसिन ट्रीटमेंट नहीं होता, चाहे वो एलोपैथी हो, आयुर्वेद हो, होम्योपैथी हो, चाहे कोई भी हो, इट कैन बी अ सपोर्ट टू फॉर द बॉडी टू ट्रीट इटसेल्फ। बॉडी ही आखिरकार ट्रीटमेंट करता, तो सबसे रेस्पेक्ट आपको अपने शरीर को देना है, उसके फोर्सेस एंड फैक्टर्स को बढ़ाना है, ये सबसे परमानेंट इलाज है। टेम्पररी इलाज बाहर से दवाई लेके होता, अगर आपके शरीर में शक्ति है तो वो बहुत जल्दी सपोर्ट दीजिए ठीक कर देगा, अगर शक्ति कम है तो उसको बढ़ाइए ठीक कर देगा। हम बढ़ाने के फेवर में ज्यादा हैं, क्योंकि आजकल सभी के बॉडी की शक्तियां कम, तो हमारे पास जो तरीका वो आपके शरीर की मूलभूत शक्तियों को बढ़ाने का तरीका है। हाँ, बाहर से भी सपोर्ट लेके फ्लेम का इश्यू आप ठीक कर सकते हैं, कभी कभी ना किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर को भी धंधा दे दो, वहां भी चले जाओ, बेचारे उनके पास में थोड़ा पैसा आएगा, रिसर्च होगा, अच्छी चीजें आएंगी। आप सारा पैसा अमेरिका को क्यों देना चाहते हो, मुझे समझ में, जो आपके ऊपर ही डंडा करता है, दवाई खाते हो तो किसको पैसा जाता है, अमेरिका को पैसा जाता है ना, और ठीक तो होते नहीं है, तो मतलब धंधा आपको अमेरिकन को ही क्यों दोगे जो चौधरी बना फिर रहा दुनिया में, किसी देश पे हमला कर दिया, किसी को मार दिया, कुछ भी कर दिया, तो ये गड़बड़ है ना। अमेरिकन माइंडसेट इज नॉट द राइट काइंड ऑफ अ माइंडसेट। उसी को आप धंधा दोगे, सारा पैसा उसी को खर्चा करवाओगे, और वो आपको लूट लूट के अपना चौधरी बना करेंगे, ऐसा मत करो। हमारे देश में ऐसे जैसे हम लोगों के साथ, हम लोग क्या है, हम तो वो रेडी लगा रखी है ना, हमने अपना कमाते हैं, खाते हैं, रिसर्च करते हैं, किसी का पैसा नहीं लेते, कौन कर रहा है, आप लोग हमारे लिए भगवान हो, क्योंकि अगर आप ऑप्शन चूज करोगे तभी जाके हमारे पास में कुछ आएगा, हम रिसर्च करेंगे, हम उस पर काम करेंगे। तो अल्टीमेटली हमारे देश में ये परंपरा है कि हमेशा लोग बाग ही मिलके एक मंदिर बनाते हैं, ऐसा ही है ना, क्यों, आपने किया, आपके लिए हो रहा है, वो किसी के लिए नहीं हो रहा, आप जब करेंगे तो आपके लिए ही काम होगा, तो वो आप क्या बढ़ा रहे हैं क्या घटा रहे हैं ये आप ही डिसाइड करते हैं। किसी एक थेरेपी को आपने बढ़ा दिया, किसी को घटा दिया, ये आपने किया, क्योंकि आप हमेशा वहीं जा रहे हो, तो ऐसा करेंगे बाकी लोगों को भी हेल्प मिलेगा, नए नए रिसर्च होंगे, नई नई चीजें पता की जाएंगी, नई नई जो कहते हैं कि जो आपको नुकसान ना करें ऐसी दवाइयां बनेंगी, उससे आपको सपोर्ट मिलेगा। मगर फिर भी एक बात कहूंगा कि शरीर की शक्तियों को बढ़ाना सबसे पहली जरूरत है, वो आप बाहर से लेके नहीं कर सकते, वो अंदर से कर सकते हैं, अंदर से ट्रीटमेंट ही कुंभक ट्रीटमेंट है। इसी के साथ आई थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग दिस वेबिनार, वेबिनार में आने के लिए आपका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद, आपके जीवन के लिए आपको खूब खूब शुभकामनाएं, आप खूब हेल्दी हों, खूब इंडिपेंडेंट हों, खूब वैभवशाली हों, आपकी लाइफ में खूब प्रसन्नता है, खूब खुशियां हैं, ऐसी मेरी मनोकामना है। थैंक यू सो मच स्वामी जी। सो वी हैव कम टू द एंड ऑफ द वेबिनार, सो थैंक यू फॉर ऑल द पार्टिसिपेंट्स हु हैव stayed back and have tried to answer as many questions as possible. So Ram Prasad Bondopadhyay sir, I think you were trying to ask your question, so due to shortage of time we are really apologetic, we could not take your question. So please write in the webinar group people who still have their questions and we will get it answered from Swamiji and get back to you on the same. Till then, signing off, Rachna Bhutra. Thank you. Good night.